أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقد صدقت أنت يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم علماء الكرام مشايخ الزام جامعہ کراچی کے تمام اسکالرز پروفیسرز لیکچررز اسٹوڈنٹس اور انجمن محبان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام کارکنان تمام زعماء نمائندگان وابستگان حاضرین مجلس میرے دوستو بھائیو بزرگو پردہ نشین خواتین امت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت ڈاکٹر مجید اللہ قادری صاحب حافظہ اللہ تعالی نے جب مجھے مدعو کیا تو میرے متعلق بہت کچھ کہا بہت مبالغہ آرائی سے کام لیا حقیقت ہے کہ میں اپنی ذات میں اس کا استحقاق نہیں دیکھتا آپ جیسے اصحاب علم فقہ کے ماہرین بیٹھے ہیں اکیڈیمکس بیٹھے ہیں دینی اور دنیاوی علوم و فنون کے ماہرین بیٹھے ہیں آپ کی بارگاہ میں مجھ تہی دامن علم کا کلام کرنا میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا یہ آپ کی محبت ہے آپ کا اپنا پن ہے اللہ جل وعلا اسے قبول فرمائے اور اس مختصر رفاقت میں جو موضوع مجھے دیا گیا ہے اس پر مجھے کلام کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں جناب منصور صاحب جو برطانیہ میں ہماری تحریک کے کارکنان سے مستقل رابطے میں رہے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ خوبصورت اہتمام کیا ان کی تمام ٹیم کے احباب جنہوں نے گزشتہ رات ایک بہت بڑے پیمانے پر استقبالیہ کا بھی اہتمام کیا اللہ جل وعلا آپ تمام کی محبتوں کو قبول فرمائے مجھے خاص طور پر کہا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے حوالے سے میں کامیاب زندگی گزارنے کی پریکٹیکل میتھڈز پر کچھ کلام کروں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے ہم ایک اچھے تاجر کیسے بن سکتے ہیں ایک اچھے بزنس مین کیسے بن سکتے ہیں اور تجارت اور بزنس کا اسلام سے کیا تعلق ہے یہ خاص موضوع ہے پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ کچھ محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کلام بھی کرنا ہے تو ان دو سبجیکٹس کا امتزاج پیدا کرنا ذرا مشکل ہوگا لیکن میں کوشش کروں گا کہ چند معروضات سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے حوالے سے بھی آپ کے گوش گزار کروں اللہ جل وعلا ہمیں حق کہنے حق سننے حق سمجھنے اور حق ہی کو اپنا عقیدہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے اگر اس موضوع پر ڈیٹیل میں سپیچ کی جائے کہ اسلام اور تجارت کا کیا تعلق ہے اور ہم لوگوں کو موٹیویٹ بھی کریں یہاں کے اسٹوڈنٹس کو یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کو علماء کو میں تو اکثر علماء کرام سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے اسکالرس کو بزنس مین بننا چاہیے انڈیپینڈنٹ بزنس کرنی چاہیے حضرت نے میرے حوالے سے بھی کچھ کلام کیا آغاز میں کہ ہم جب پروگرامز کرتے ہیں لیکچرز ڈلیور کرتے ہیں پوری دنیا میں ہمارے پروگرامز ہوتے ہیں تو ہم کسی خدمت کا مطالبہ نہیں کرتے اور یہ ہمارے ہمیشہ سے ہماری تحریک کا یہ منشور رہا ہے کہ دین کے لیے جو کام کیا جائے فی سبیل اللہ کیا جائے اور میں ہمیشہ سے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت خوانوں سے بھی یہی عرض کیا کرتا ہوں کہ سرکار کی نعت بھی پڑھیں علماء دین اسلام کا کام بھی کریں چند کے نذرانہ لینا شرعاً کوئی اس پر گرفت نہیں کی جاتی ہاں یہ ہے کہ فکس کرنا وہ ناجائز ہے کہ اتنی رقم دیں گے لیکن ہم نذرانہ کوئی محبت سے بھی دے تو ہم نہیں لیتے کیونکہ ہمارا یہ منشور ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہم اہل سنت کو اچھا بزنس مین بنائیں جتنے بھی ہمارے علماء ہیں آپ تصور کریں تخیل باندھیں وہ کیسا خوبصورت منظر ہوگا اور فیوچر ہوگا اہل سنت کا کہ جب ایک سنی عالم ایک سنی مدرس جب درس نظامی کی کتابیں پڑھا رہا ہو تجارت کے احکام پڑھا رہا ہو اور ساتھ ساتھ اپنے اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کر رہا ہو کہ تم کس طرح انڈیپینڈنٹ بزنس مین بن سکتے ہو لیکن ایشو یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک منفی سوچ پائی جاتی ہے ہم اسٹوڈنٹ سے بات کریں یونیورسٹی اسٹوڈنٹ سے بات کریں یہاں بھی میں نے ریسنٹلی لاسٹ ایئر بھی میں آیا
लाहौर में भी कॉन्फ्रेंसिस हुई, यहाँ भी स्टूडेंट से मुलाकात हुई, तो यूनी के स्टूडेंट से भी अक्सर जब बात की जाती है तो उनको बताया जाता है कि इस वक्त आलम इस्लाम में तजारत की किस कदर अहमियत है और किस कदर अहम है हमारे लिए कि हमारा यंगस्टर एक अच्छा ताजिर बने। तो हम देखते हैं कि हमारे नौजवानों में एक पेसिमिस्टिक काइंड ऑफ सोच पाई जाती है, ये मनफी रवैया। स्टूडेंट से भी बात करें, उनसे कहें कि आपका मुंतहा नजर क्या है, आपका अल्टीमेट गोल क्या है, आप फ्यूचर में क्या बनना चाहते हैं, तो अक्सरियत स्टूडेंट्स, यूनी स्टूडेंट्स, एमबीए का स्टूडेंट हो, बीए का स्टूडेंट हो, उससे बात की जाए तो वो अक्सर कहते हैं कि हम नौकरी करना चाहते हैं, जॉब की तलाश में हैं। और पाकिस्तान में तो अक्सर स्टूडेंट से जहां भी मेरी बात हुई है उनका अल्टीमेट गोल यही है कि एक अच्छी जॉब मिल जाए, एक अच्छी नौकरी मिल जाए। जबकि तरक्की याफ्ता ममालिक में अगर आप देखें, बैरूनी दुनिया में जाएं, तो आप देखेंगे कि अक्सर स्टूडेंट्स से अगर आप बात करें कि आपका अल्टीमेट गोल क्या है, आप नेक्स्ट 5 ईयर्स में अपने आप को कहां देखते हैं, तो 80-90% आपको यही जवाब मिलेगा। वो कहेंगे कि हम एक अच्छे बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं। और बैरूनी दुनिया में आप देखें, सबसे बड़ी मुश्किल यह है कि वहां पर नौजवानों की बहुत कमी है, जबकि हमारे वतन पाकिस्तान में 50% से भी ज्यादा 25 साल से कम उम्र नौजवान पाए जाते हैं। लेकिन यह है कि मनफी सोच है, नेगेटिविटी है, हम लोगों से डरते हैं। आलिम दीन से कहें कि आप बिजनेस शुरू करें, कारोबार शुरू करें, इसमें कोई शक नहीं कि स्पेशलिस्ट लोग चाहिए होते हैं, जो मुहक्किक हैं तो उन्हें मुकम्मल यकसुई के साथ दीन इस्लाम का काम करना है, स्पेशलिस्ट भी जरूरी हैं। लेकिन जब आम तौर पर एक जनरल आलिम से हम बात करते हैं, किसी पीर साहब से बात करते हैं, भाई आप शेरनी लेना बंद कर दें, इसकी कोई जरूरत नहीं है, आप कारोबार करें, बिजनेस करें, हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अच्छा बिजनेसमैन बन सकते हैं। लेकिन हमेशा ये कहा जाता है कि लोग कहेंगे भाई आप मौलवी साहब दुनियादार हो गए, हम लोग तो तारिक दुनिया है। तो मैं कहता हूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अत्ताजिरु सदूकुल अमीन मअन्नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा, कि एक ताजिर, एक सादिक को अमीन ताजिर आखिरत में अल्लाह के नबियों के साथ उठाया जाएगा, सिद्दीकीन के साथ उठाया जाएगा, शुहदा के साथ उठाया जाएगा। सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया था कि हे मुसलमानों, अगर तुमने तिजारत को छोड़ दिया तो तुम्हारे मर्द काफिर मर्दों की गुलामी करेंगे और तुम्हारी औरतें काफिर औरतों की गुलामी करेंगे। लेकिन क्या वजह है कि हमारे यहां ये मनफी सोच क्यों पाई जाती है, हम कोई नया काम आउट ऑफ द बॉक्स जाने से हम डरते हैं, यानी हम अपने उसी कंफर्ट जोन में रहना चाहते हैं। किसी से कहा जाए कि आप फुला काम शुरू करें, नहीं इसमें रिस्क है, लोग क्या कहेंगे, तनकीद करेंगे, हमें नजर हकारत से देखेंगे, अगर नाकाम हो गया तो फिर क्या होगा। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि एक जुर्रतमंद ताजिर दौलत कमाता है और एक बुजदिल ताजिर महरूम रहता है, यानी अगर तजारत करनी है उसमें फिर रिस्क तो होगा, रिस्क लेना होगा। और फिर रिस्क के हवाले से भी हमारे डिटेल लेक्चर्स हैं इस हवाले से, लेकिन आज की इस गुफ्तगू में मैं सिर्फ इस पर कलाम करूंगा कि इस मनफी सोच को खत्म कैसे किया जाए, पॉजिटिविटी कैसे पैदा की जाए, इस पेसिमिज्म, इस कनूतियत पसंदी को खत्म कैसे किया जाए, रजाइयत पसंदी, उम्मीद, यकीन, खुद एतमादी कैसे पैदा की जाए, इसके प्रैक्टिकल मेथड्स क्या है। इंसानी शख्सियत की तामीर और मनफी सोच को तब्दील करने के लिए एक मुस्तकिल प्रोग्राम, एक मुकम्मल जामे जाप्ता और कानून इस सूरह कौसर में अल्लाह जल्ला वाला ने अता फरमाया है। कुरान करीम की जिनाया मुबारक को सरनामा सुखन की हैसियत से तिलावत करने का शर्फ हासिल हुआ, इन्ना अतैनाकल कौसर। इसको आज हम जरा एक मुख्तलिफ जाविये से देखेंगे, यानी नेगेटिविटी को खत्म करने का प्रैक्टिकल मेथड इसमें अल्लाह जल्ला वाला ने कैसे इरशाद फरमाया। लेकिन इससे कबल इसके शान नजूल पर कलाम करना जरूरी है कि ये सूरह मुबारक कब नाजिल हुई, इसकी टेक्निकलिटीज में मैं नहीं जाऊंगा, मुफस्सिरीन की मुख्तलिफ आरा हैं, जमहूर मुफस्सिरीन की आरा की रोशनी में कलाम करूंगा। सैयद अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत, सही मुस्लिम और मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल की रिवायत की रोशनी में, जिन मुफस्सिरीन ने कहा कि यह मदनी सूरत है, उस माइनॉरिटी ओपिनियन को छोड़कर मेजॉरिटी ओपिनियन और जमहूर मुफस्सिरीन की आरा की रोशनी में इस पर कलाम करूंगा। देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर जब ये सूरह नाजिल हुई, उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम बहुत परेशान थे,
बहुत बड़ा सदमा पहुंचा था मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उससे कबल भी। आप जानते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद से कबल ही हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का इंतकाल हो जाता है। 6 साल की उम्र में सैयदतुना आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा भी पर्दा फरमा जाती हैं, और फिर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु का भी इंतकाल हो जाता है, और अबू तालिब जिन्हें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत थी, जिंदगी के हर मरहले में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करते रहे, उनका भी इंतकाल हो गया। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, आपके बतन से अल्लाह जल्ला वाला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 6 बच्चे अता फरमाए, 4 बेटियां और 2 बेटे। सबसे बड़े बेटे जो हैं उनका नाम जनाब कासिम रदी अल्लाह ताला अन्हु है, फिर उनके बाद सैयदतुना ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा, फिर जनाब अब्दुल्ला, और जनाब कासिम और अब्दुल्ला, ये तैयब व ताहिर जो नाम है ये इन्हीं के हैं। कुछ लोग समझते हैं कि शायद 4 बेटे हैं, अब्दुल्ला, कासिम और फिर तैयब व ताहिर, तैयब व ताहिर ये इन्हीं के नाम हैं। अबुल कासिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कुन्नियत है वो भी जनाब कासिम के हवाले से। तो फिर उम्मे कुलसूम हैं, सैयदा रुकैया हैं, सैयदतुना फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, और मदनी दौर के आख में सैयदा मारिया से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे जनाब इब्राहिम रदी अल्लाह ताला अन्हु, और वो भी उनका भी इंतकाल हो जाता है। तो आप ये तसव्वुर कर सकते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में किस किस्म की मुसीबतों का सामना किया, किस किस्म की तकालीफ का सामना किया, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे जनाब कासिम का भी इंतकाल हो जाता है। और जब इंसान इस कदर परेशान हो, तकलीफ़ में हो, तो अक्सर इंसान घर जाता है, अपनी फैमिली से बात करता है, अपनी बीवी से बात करता है, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, उनका भी इंतकाल हो जाता है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे जनाब अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनका भी इंतकाल हो जाता है। अब उनके इंतकाल के बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद सदमा पहुँचा। मक्कतुल मुकर्रमा में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोसी जो इस्लाम का बदतरीन दुश्मन था, अबू लहब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा, हुजूर का नेबर था। जिस तरह आज हमारे पाकिस्तान में घर होते हैं, ये बंगलोज और कोठियाँ वगैरह नहीं, जो पुराने हमारे घर होते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी ऐसे घर थे। यानी पहले आपका सहन है सामने, और सहन के पीछे आपकी लिविंग रूम है या आपकी बेडरूम है, और बड़ी थिन दीवारें होती थी, बड़ी पतली दीवारें होती थी। यानी बेडरूम में भी अगर कोई कलाम किया जाए तो आपका पड़ोसी आपकी आवाज़ को सुन लेता था। और फिर जो आपका सहन है, जिस तरह यहाँ पाकिस्तान और हिंदुस्तान में घर होते हैं, हमारे आज भी आबाई इलाकों में वैसे ही घर हैं कि पीछे आपकी बेडरूम है और बेडरूम के सामने आपका सहन है, और सहन पर जो है ऊपर छत नहीं होती। यानी और आपका सहन ही आपका गोया कि आपकी लिविंग रूम है, वहीं आप खाना खाते हैं, वहीं आप फैमिली के साथ बैठते हैं, वहीं आप गुफ्तगू करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर भी ऐसा था। लेकिन आप सोच सकते हैं कि जब आपका घर ऐसा हो और आपकी दीवारें बहुत पतली हों, बहुत थिन दीवारें हों, और आपकी हर आवाज़ आपका पड़ोसी सुन रहा हो, ऐसे ही मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का घर है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के साहबजादे जनाब अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हो जाता है, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े दुश्मन अबू लहब, जिस तरह सहाबा के मुख्तलिफ मकामात हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की फजीलतें हैं, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु, फारूक आजम है, उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु, हैदर कर्रार, मौला अली करम अल्लाह जल्ल करीम, हर एक का अपना मर्तबा है। इसी तरह मेरे आका के दुश्मनों के भी डिफरेंट रैंक्स हैं, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सबसे बड़ा बदतरीन दुश्मन है वो अबू लहब है। अब जनाब अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हो जाता है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद परेशान है, बहुत बड़ा सदमा पहुंचा है। लेकिन बेटे का इंतकाल होता है और घर से आवाज अबू लहब तक पहुंचती है, नेबर है, उसने फौरन सुन लिया। अब आप गौर करें कि जब इंसान इस कदर तकलीफ में हो, आपके वालिद का इंतकाल हो गया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदा रास्ते में कांटे बिछाते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहकीर करने की कोशिश करते हैं, बहुत ज्यादा तकालीफ, मसाइब व आलाम का सामना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। अब वालिद भी नहीं है, जोजा भी नहीं है, दादा का इंतकाल हो गया, और अब पहले बेटे का भी इंतकाल हो गया, दूसरे बेटे का भी इंतकाल हो गया, और अब फौरन इंसान उस वक्त चाहता है कि कोई रिश्तेदार हो, कोई फैमिली मेंबर हो, कोई सहारा बने, कोई तसल्ली दे, कोई आके कहे कि मैं आपका गम और आपकी परेशानी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उस वक्त जब इंसान को यह तवक्को होती है कि कोई दोस्त हो, कोई अपना हो, कोई मोहब्बत का इजहार करे, उस वक्त जो अपना है, जो बज़ाहिर रिश्तेदार है, अबू लहब है,
और अबू लहब क्या कह रहा है, वो ऐलान कर रहा है एक बच्चे की मौत का जश्न मना रहा है अलैहिस्सलाम। वो कह रहा है कद बतिर मुहम्मद अल्लैल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहिस्सलाम आज अबतर हो गए। अब अबतर किसे कहते हैं, जिसकी नस्ल कट गई हो, जिसका सिलसिला मुनक़ति हो चुका हो। यानी अबू लहब ऐलान कर रहा है, खुशी का इजहार कर रहा है कि आज मोहम्मद अबतर हो गए अलैहिस्सलाम। और एक रिवायत के मुताबिक आस बिन वायल ने भी ऐसे कहा, और फिर एक और रिवायत में काब बिन अशरफ यहूदी जो है वो जब आता है तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों ने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, अला तरा हाज़ा सबील मुब्तदिर मिन कौमिही फइन्नहु यज़अम अन्नहु खैरुन मिन्ना, कि क्या तू ये नहीं देखता कि हमारा बेटा हाज़ा सबी, हमारा बेटा मुम्बतिर, मुम्बतिर कहते हैं वो शख्स जो अलहदा हो जाए, जो तहजीब से अलहदा हो जाए, जो कट जाए, जो आइसोलेट हो जाए, क्या तुम हमारे इस आइसोलेटेड बेटे को नहीं देखते, हाज़ा सबी, हमारे इस बच्चे को नहीं देखते। अब बच्चे तो नहीं, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल से ज्यादा है, 41-42 ईयर्स ओल्ड है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन हमारे माशरे में ऐसा होता है कि जब कोई मशहूर हो जाए, मारूफ हो जाए, जब लोग किसी की तारीफ करें तो खानदान के बड़े बड़े भी वो 60-70 ईयर्स ओल्ड होंगे तो वो भी हुज़ूर के मुतल्लिक कह रहे हैं कि ये देखो हमारा ये बच्चा है, ये बच्चा है, 40-41-42 मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र है। लेकिन अबू लहब कह रहा है, अबू जहल कह रहा है हमारा ये बच्चा, ये देखो ये मुंबतर है, ये अलहदा हो गया, ये डिटैच्ड हो गया, हमारी तहजीब को छोड़ दिया, हमारे तमद्दुन को छोड़ दिया, हमारे दीन को छोड़ दिया। यानी हर शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कलाम कर रहा है। और इब्ने जरीर की रिवायत में उसमें भी ये है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलहदा हो गए, उनकी नस्ल कट चुकी है, अब ये शाख सूख चुकी है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक जिंदा रहेंगे इनका पैगाम रहेगा, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद अब इनका कोई जानशीन नहीं है, अब इनका कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है जो इनके पैगाम को आगे फैलाएगा। आप सोचें कि जब इंसान चाहता है कि मेरा कोई फैमिली मेंबर मेरा साथ दे, उस वक्त वही फैमिली मेंबर्स एक बच्चे की मौत पर जश्न मना रहे हैं, खुशियों का इजहार कर रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं कि मोहम्मद का सिलसिला मुनक़ते हो चुका, ये अलहदा हो चुका, इसकी नस्ल कट चुकी है अलैहिस्सलाम बिल्लाह। जब ऐसा कलाम लोग कर रहे हैं उस वक्त इंसान के दिल की कैफियत क्या होती है, आप तसव्वुर कर सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर क्या गुजर रही थी उस वक्त। इस हालत में अल्लाह जल्ला वाला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कलाम किया। अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब ये सूरत नाजिल हुई तो एक रिवायत में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई परेशान थे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक कैफियत तारी हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ उठाए और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लबों पर तबस्सुम की खिलखिलाहट को देखकर सहाबा ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्यों मुस्कुराए? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नज़रत अलैया सूरतुन आनिफन, कि अभी मुझ पर यह एक सूरत नाजिल हुई है, एक सूरत नाजिल हुई। और ये हमारे लिए भी पैगाम है कि हम जब भी नमाज में सूरह कौसर की तिलावत करें तो इसलिए ना करें कि यह सबसे छोटी सूरत है, यानी फौरन हम पढ़ के आगे गुजर जाएंगे, इसलिए नहीं, ये तसव्वुर बांधे, ये तखय्युल बांधे कि ये वो सूरत है जिसने आका को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया था। इसलिए हमारे स्पिरिचुअल मास्टर्स कहते हैं कि जब भी परेशानी लायक हो, जब भी आपको तकलीफ हो, जब भी आपका कोई सहारा ना हो, कोई आपका मददगार ना हो, तो उस वक्त सूरह कौसर की कसरत करें, इन्ना आतैना कल कौसर, और इमेजिन करें, तसव्वुर करें कि इस सूरत ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस कदर खुश कर दिया था। और फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये वो सूरत है जो मुझे दुनिया और वमा फीहा, पूरी दुनिया और दुनिया में जो कुछ है हर चीज से ज्यादा महबूब ये सूरत है। वो क्यों है कि अल्लाह जल्ला वाला ने कलाम फरमाया, इरशाद फरमाया, इन्ना आतैना कल कौसर, महबूब हमने आपको अल कौसर अता फरमाया। क्या अता फरमाया? अल कौसर। ये का खिताब, इस पर इजमा है तमाम मुफस्सिरीन का, ये कलाम शख्सी है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही कलाम किया जा रहा है। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब अल्लाह जल्ला वाला खिताब फरमाता है उसमें उम्मत के लिए भी बहुत सारे मैसेजेस होते हैं, और इस पर भी तफसील से इमाम राजी रहमहुल्लाह ने बहुत तफसील से कलाम किया है कि इससे हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में पॉजिटिविटी के लेसन कैसे सीख सकते हैं, कि हम अपनी जिंदगी में पॉजिटिविटी कैसे ला सकते हैं। और दीगर उलमाए तफसीर ने भी इस पर बहुत तफसील से कलाम किया है। तो देखिए कुरान करीम की इस आयत पर गौर कीजिए और हम अपने रवैयों को देखें, अपनी अप्रोच को देखें। जब हमें कोई तकलीफ पहुंचती है, जब हमारे खिलाफ कोई बंदा कलाम कर रहा होता है, हमारी तहकीर कर रहा होता है, हमारी तजलील करने की कोशिश करता है, हमें एक्सपोज करने की कोशिश करता है, हमारे खिलाफ कलाम कर रहा होता है, या अगर हम कोई बिजनेस शुरू करना चाहें, कोई कारोबार शुरू करना चाहें, तो कहा जाता है तू नाकाम हो जाएगा, तेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है। यानी ये नेगेटिविटी हमारी जिंदगी में, जिस तरह स्टूडेंट से मिलते हैं वो कहते हैं यहां पर हमारे पास वसाइल ही नहीं है, आप नहीं जानते, आप इंग्लैंड से आए हैं, अमेरिका में मोटिवेशनल लेक्चर्स आप डिलीवर किया करें, आप
यूरोप में ये बातें किया करें, यहां तो सफारिश चलती है, यहां तो कॉन्टैक्ट्स चलते हैं, यहां तो जब तक आपके ताल्लुकात और रवाबित और मरासिम पॉलिटिशियंस के साथ ना हो, या आपके पास रेफरेंसेस ना हो, या आपके पास कोई पर्ची ना हो, या आपका फैमिली बैकग्राउंड ना हो, ताल्लुकात कुछ बड़े लोगों से ना हो, उस वक्त तक आप कामयाब नहीं हो सकते। और अगर मैंने ये कदम उठाया, अगर अपने कंफर्ट जोन से मैं बाहर निकला और नाकाम हो गया, तो जमाना क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, मेरे दोस्त क्या कहेंगे, मेरे रिश्तेदार क्या कहेंगे, ये नेगेटिविटी हमारे अंदर पैदा हो जाती है। और फिर कुछ उदास लोगों का साथ भी होता है, कुछ परेशान लोगों का, क्या कहते हैं तू नहीं कर सकता, तेरे लिए पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन आए देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ला वाला ने किस तरह खिताब फरमाया, अल्लाह जल्ला वाला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे खिताब फरमाया। अल्लाह जल्ला वाला ने बेटे की जुदाई का जिक्र भी नहीं किया। यानी हमारे यहाँ किसी का इंतकाल होता है, हम सबसे पहले अफसोस करते हैं, बहुत अफसोस हुआ, बहुत हम आपके गम के बराबर के शरीक हैं, हम अफसोस से आगाज करते हैं, नेगेटिविटी से आगाज करते हैं। लेकिन अल्लाह जल्ला वाला ने बेटे की जुदाई का जिक्र भी नहीं किया, सबसे पहले इस बात का जिक्र नहीं किया कि है मेरे महबूब हमने तुझसे क्या ले लिया, what we have taken from you, Allah Jalla Wala doesn't talk about that, he doesn't mention that, he mentions what I have given to you, he doesn't say anything about what he has taken from Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah could have started with, oh beloved, we have deprived you from your son, you have been deprived from your son, aapka beta le liya hai, lene ka zikr nahi kiya, dene ka zikr kiya hai, inna a'tainakal kawthar, habib humne aapko al kawthar ata kiya hai। यानी देखिए कि नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ अल्लाह जल्ला वाला, ये पैगाम हमारे लिए है, हमारे लिए पॉजिटिव मैसेजेस हैं कि जब भी कोई शख्स आप पर तनकीद करे, कहे कि आप नाकाम हैं, तू निकम्मा है, तू कुछ नहीं कर सकता, देख लोग तेरे मुतल्लिक क्या कह रहे हैं। अब गौर करें कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में बैठे हैं और अबू लहब की आवाजें आ रही हैं, ये आवाजें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच रही हैं, वो कह रहा है हुजूर का सिलसिला मुनक़ते हो चुका है। अब जाहिरी तौर पर दुनियावी एतबार से कोई ऐसा अपेरेंट सहारा नहीं है, तो अब देखिए कि अल्लाह जल्ला वाला ने इस अपेरेंट सिनेरियो को देखिए किस तरह पॉजिटिविटी में तब्दील किया। महबूब ये ना देखो कि लोग क्या कह रहे हैं, ये ना देखो कि किस चीज से तुझे जुदा किया है, फरमाया इन्ना आतैनाकल कौसर, महबूब ये देखिए कि हमने आपको अता क्या किया है, अल कौसर अता किया है। अब हमारी जिंदगी में जब भी कोई प्रॉब्लम हो, आप देखें कि आपके दोस्त कौन है, आपके रिश्तेदार कौन है, आपकी सोसाइटी पॉजिटिव लोगों के साथ रहें। जब भी आपको जिंदगी में कोई प्रॉब्लम आए, परेशानी आए, तो आपके दोस्त ऐसे होने चाहिए जो आपको ये ना बताएं अब तू कामयाब नहीं हो सकता, आपके दोस्त ऐसे होने चाहिए जो आपको पॉजिटिविटी दें, पॉजिटिव मैसेजेस दें। आपको जब भी कोई तकलीफ पहुंचे तो ये ना सोचें कि किस चीज से मुझे महरूम किया गया है, मैं एग्जाम्स में फेल हो गया हूँ, मैं बिजनेस में फेल हो गया हूँ, मैं फुला काम में फेल हो गया हूँ। जब भी फेलियर का सामना करना पड़े तो फौरन पॉजिटिविटी की तरफ आए, ये देखें कि अल्लाह ने मुझे दिया क्या है, अल्लाह ने मुझे अता क्या किया है। और ये सबक कहां से हासिल करें, इन्ना आतैना कल कौसर, एक तो जुबान पर इन्ना आतैना कल कौसर की कसरत हो, इन्ना आतैना कल कौसर पढ़ते रहें, फिर सोचें अल्लाह ने मुझे घर दिया है, अल्लाह ने मुझे औलाद दी है, अल्लाह ने मुझे फैमिली दी है, जो चीजें अल्लाह ने आपको अता की है उन पर तवज्जो करें, उन पर गौर करें। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखें, अगर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े मोटिवेशनल लीडर हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से जो मोटिवेशन हमें मिलती है आप अंदाजा नहीं कर सकते। हम सिर्फ और सिर्फ समझते हैं कि कुरान करीम हमें अकायद की तालीम देता है, फिक की तालीम देता है। मेरे नजदीक कुरान करीम के जरिए हम मोटिवेशन भी हासिल कर सकते हैं, कुरान करीम हमारे जज्बात और हमारे इमोशंस की भी रहनुमाई करता है। फकत अकायद नहीं है, फकत उसूल दीन नहीं है, फकत फिक नहीं है। और इस हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसलूब देखें, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिएक्शन देखें, और अल्लाह जल्ला वाला के कलाम से मैसेज हमें क्या मिला कि हम नेगेटिव लोगों से दूर रहें, पॉजिटिविटी तलाश करें। और पॉजिटिविटी तलाश करने का तरीकाकार क्या, और ये गैर मुस्लिम भी यही कहते हैं, मुसलमान भी यही कहते हैं, हमारे असलाफ यही कहते हैं। अगर आप हमारे अकाबिर औलिया को देखें, फखरुद्दीन राजी रहमहुल्लाह की तालीमात को देखें, गौसे आजम पीरान पीर मीरा दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तालीमात को देखें, ख्वाजा गरीब नवाज की तालीमात को देखें, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमहुल्लाह क्या फरमाते हैं, अगर कांटे बिछाने वालों की राहों में कांटे ही बिछाए जाते रहे तो ये सारी दुनिया कांटों से भर जाएगी। हमने किसी से मुकाबला नहीं करना, लोग हमारे मुतलिक जो कुछ भी कहें हमने उन तनकीद नहीं करनी, ना ही उनसे झगड़ा करना है, हमने देखना है इन्ना आतैना कल कौसर, है हबीब हमने आपको अल कौसर अता किया। ये ना सोचे लोग क्या कह रहे हैं, ये देखें कि अल्लाह ने हमें क्या दिया और उसका बेस्ट इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं। एक गैर मुस्लिम लड़की थी, जूडी मुजास्करी उसका नाम है, बड़ी मोटिवेटेड थी, वो एक सेलिब्रिटी बनना चाहती थी, बहुत कुछ जिंदगी में हासिल करना चाहती थी, लेकिन अचानक उस पर फालिज का अटैक हुआ, उसका सारा जिस्म मफलूज हो गया और सिर्फ उसकी आंखें चल रही हैं, आंखें और दिमाग,
सिर्फ उसका ब्रेन वर्क कर रहा है और उसकी आंखें वर्क कर रही है, यानी वो ना हाथ हिला सकती है ना वो चल सकती है, अपनी फैमिली की मोहताज है। लेकिन उसमें एक जज्बा था, एक जोश था, एक वलवला था कि मैं जिंदगी में कुछ बनना चाहती हूँ। यानी शी वाज कंप्लीटली पैरालाइज्ड, सिर्फ उसकी आंखें काम कर रही हैं और उसका दिमाग काम कर रहा है। 19 इयर्स ओल्ड, शी वाज ओनली 19, सिर्फ 19 साल की उम्र की है और वो जज्बा अभी भी उसमें मौजूद था। ये उन पाकिस्तानियों के लिए है जो ये कहते हैं, हमारे वो भाई जो कहते हैं यहाँ पर वसाइल नहीं है, यहाँ पर रुकावटें हैं, ऑब्स्टिकल्स हैं, हर्डल्स हैं, हम इस मुल्क में रहकर कामयाब नहीं हो सकते। वो कहती है कि मैं अब भी कामयाब होना चाहती हूँ, अब भी मैं सेलिब्रिटी बनना चाहती हूँ, अब भी मैं मशहूर होना चाहती हूँ। जो उसका पहले गोल था उसी गोल को अचीव करना चाहती है। आप देखें, सिर्फ उसकी आंखें चल रही हैं, सिर्फ उसका दिमाग चल रहा है। उस हाल में उसने एक किताब लिखी, इस स्टेट में उस गैर मुस्लिम लड़की ने एक किताब लिखी। किताब कैसे लिखी? अपने हैंड तो मूव कर नहीं सकती ना वो बोल सकती है, तो उसकी फैमिली मेंबर्स उसके सामने अल्फाबेट्स लाते, हरूफ़े तहजी लाते, ए बी सी, जो अल्फाबेट उसके सामने लाया जाता, जब वो आंखें बंद कर देती तो उसको पास कर देती कि इसका इंतखाब नहीं कर रही। आंखें खुली रखती तो इसका मतलब यह है कि बी को मैंने सेलेक्ट कर लिया। यूं हरूफ से अल्फाज बने, अल्फाज से जुमले बने, पैराग्राफ्स बने, और उसने पूरी किताब लिख ली, एक पूरी किताब लिखी। ये गैर मुस्लिम है और फिर वो बेस्ट सेलर हो गई वो बुक, यानी एंड शी बिकेम अ सेलिब्रिटी, पूरी दुनिया में मशहूर हो गई जूडी मोसेस की। अब उसने उस किताब के कवर में जो पैगाम दिया वो ये है कि डू नॉट कंप्लेन अबाउट व्हाट यू डोंट हैव इन लाइफ, फोकस ऑन व्हाट यू हैव इन लाइफ एंड लर्न हाउ टू बेस्ट यूटिलाइज व्हाट यू हैव इन लाइफ। कि जिंदगी में कभी इस बात पर गौर ना करो कि मेरे पास क्या नहीं है, क्या नहीं है, क्या नहीं है। हम इसी पर तवज्जो करते हैं, ये नहीं है, वो नहीं है, वो नहीं है, वो नहीं है। उसने कहा ये ना देखो कि तुम्हारे पास क्या नहीं है, ये देखो कि क्या तुम्हारे पास है, और जो कुछ है उसके इस्तेमाल के तरीके सीख लो, तुम कामयाब हो जाओगे। हाँ, ये उसका पैगाम है। यानी हम पाकिस्तानियों के लिए उसका मैसेज यही है, तुम कहते हो मेरे पास कुछ नहीं है, वसाइल नहीं है, जराए नहीं है, फैमिली बैकग्राउंड नहीं है, मेरा ताल्लुक फलां पसमानदा तबके से है, मेरा फैमिली बैक, मेरी फैमिली में कोई कामयाब नहीं हुआ, मैं कैसे बिजनेसमैन बन सकता हूं। अरे हमारे सारे तो ग्रेजुएट्स नौकरी करते आए हैं, हम भी नौकरी करते रहेंगे, यहां प्रॉब्लम्स हैं। वो कहती ये ना देखो मेरे पास क्या नहीं है, ये देखो मेरे पास क्या है, और उसको इस्तेमाल करने का तरीका सीख लो। है इंसान, तू कहता है तेरे पास ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, मुझको देख कि मेरे पास तो हाथ भी नहीं है, पांव भी नहीं है, जुबान भी नहीं है, मैं तो मोहताज हूं, मेरे पास तो इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ दो आंखें हैं, मैं उन दो आंखों को इस्तेमाल करने का तरीका सीख लेती हूं, मैं कामयाब हो सकती हूं, तुम कामयाब क्यों नहीं हो सकते। हाँ, और ये भी देखो वो गैर मुस्लिम है, वो एक नॉन मुस्लिम है, उसके पास गौसे आजम की मदद नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं नहीं है, ख्वाजा गरीब नवाज की निस्बत नहीं है। हम जो बड़े फख्र से कहते हैं कि हम चिश्ती हैं, हम कादरी हैं, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक रखते हैं, आका की उम्मती हैं, आका की उम्मती हो, आका का करम है, आका की नजर है, और फिर भी मायूस रहो कि हम कामयाब नहीं हो सकते, ये बात समझ में नहीं आती। अल्लाह ने फरमाया इन्ना आतेना कल कौसर, है हबीब हमने आपको अल कौसर अता किया। ये न देखो अबू लहब क्या कह रहा है, ये न देखो आस बिन वायल क्या कह रहा है, ये देखो कि मैंने तुम्हें दिया क्या है, अल कौसर अता फरमाया है। और उसके इस्तेमाल के प्रैक्टिकल मेथड्स अगर हम सीख लें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सब जानते हैं, अल्लाह जल्ला वाला ने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब कुछ अता फरमाया है। ये मैसेज हमारे लिए है कि इस आया मुबारका से हमने क्या मैसेज हासिल करना है, और ये कौसर है क्या, अल कौसर क्या है, इस पर तो बहुत कलाम है, मेरे डिटेल लेक्चर्स हैं इसके लुगवी माना पर, इस्तेलाई माना पर, आइमा ने इस पर क्या कलाम किया, लेकिन बहुत ब्रीफली बताता हूँ। कौसर का एक माना इमाम मुजाहिद रहिमहुल्लाह, जो सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के डायरेक्ट शागिर्द हैं, उनके स्टूडेंट हैं, यानी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु माना बराह रास्त मिशकात नबूवत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान करीम की तफसीर सीखी, और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआएं भी दी। उनके डायरेक्ट शागिर्द हैं इमाम मुजाहिद, और इमाम मुजाहिद यानी एक ऐसे अजीम मुफस्सिर, एक ऐसे अजीम आलिम, एक ऐसे अजीम मुहक्किक, इब्ने तैमिया उनके मुतल्लिक कहता है कि अगर कुरान करीम की किसी आयत के हवाले से तुम्हें इमाम मुजाहिद का कौल मिल जाए, फहसबुक तुम्हारे लिए वो काफी है। ये इमाम मुजाहिद फरमाते हैं अल कौसर का माना है अल खैर कुल्लहु, अल खैर कुल्लहु, इन्ना आतैना कल कौसर ऐ अल खैर कुल्लहु, महबूब हमने आपको अल कौसर अता किया। अल कौसर का मतलब यह है हर खैर का कुल अता फरमाया, किसी खैर का बाद अता नहीं फरमाया। खैर कसीर क्या है? हर खैर का कुल, यानी जिस चीज में तुम खैर देखो उसका कुल अता फरमाया।
किसी खैर का बाज अता नहीं फरमाया, और इसमें कौन कौन सी खैर है? कसरत अज खुद खैर है, यानी अल्लाह ने अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर कसरत का कुल अता फरमा दिया। हुजूर को इल्म अता फरमाया तो कुल अता फरमा दिया, इल्म की कसरत अदा फरमाई, मारिफत की कसरत अदा फरमाई, मोजज़ात की कसरत अदा फरमाई, इख्तियारात की कसरत अदा फरमाई, तसर्रुफात की कसरत अदा फरमाई, हर चीज की कसरत। और फिर जब सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया कि ये कौसर क्या है, लोग तो कहते हैं फइन अन्नास यज़अमून अन्नहु نهر في الجنه قال النهر في الجنه من الخير الذي اعطاه اياه کہ لوگ تو کہتے ہیں کہ کوثر یہ تو جنت کی ایک نہر ہے، کہا نہیں، کوثر میں بہت عموم ہے، یہ جو نہر ہے جنت میں جس کو کوثر کہتے ہیں یہ اس الکوثر میں شامل ہے، یعنی یہ تو اس کا ایک معنی ہے، ہر خیر کا کل عطا فرما دیا، کسی خیر کا بعض عطا نہیں فرمایا، علم بھی کلی عطا فرمایا، علم کی کثرت، معجزات کی کثرت، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاد کی کثرت، نسبی اولاد کی کثرت، مانوی اولاد کی کثرت، اور پھر आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुत्तबईन की कसरत अदा फरमाई, आशिकों की कसरत, दीवानों की कसरत, इत्तबा करने वालों की कसरत, इत्तबा के मुख्तलिफ तरीकों की कसरत। और इत्तबा करने वालों में कौन है? चांद भी मेरे आका का मुती है, इताअत करने वाला है, सितारे भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारों का इंतजार करते हैं, सूरज भी आका का मुत्तबे है, नबातात भी इताअत करते हैं, जमादात भी इताअत करते हैं, शजरात भी इताअत करते हैं, कायनात का जर्रा जर्रा मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करता है, और क्यों ना करे, उनका वजूद ही आका का मोहताज है। लौला का लमा खलकतु दुनिया, महबूब अगर आप ना होते मैं दुनिया को बनाता ही ना, लौला का लमा खलकतु अफलाक, अगर आप ना होते तो ये अफलाक ना होते, ये जमीन ना होती, ये आसमान ना होते, ये चांद सितारे ना होते। आला हजरत रहमतुल्लाह का आपने जिक्र किया, उन्होंने फरमाया जमीन और जमा तुम्हारे लिए, मकीन और मखा तुम्हारे लिए, चुनीन और चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में जुबा तुम्हारे लिए, बदन में हजा तुम्हारे लिए, हम आए यहां तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, जिना में चमन, चमन में समन, समन में फबन, फबन में दुल्हन, सजाए महन पे ऐसे मनन, ये अमनो अमा तुम्हारे लिए। होना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, इकबाल ने कहा है, होना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, ये ना साकी हो तो फिर मैं भी ना हो, हम भी ना हो, बज़्मे तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो। आपने कहा था कि आशिक शाम में बसते हैं, इकबाल का कलाम याद आया, शाम की भी तारीफ हुजूर ने की है, यमन की भी तारीफ की है, लेकिन मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है, इसीलिए तो हम पाकिस्तान में आए आका की अजमतों के तराने अलापने के लिए। यकीनन यकीनन इकबाल का मकाम बहुत बुलंद, बहुत अरफा, बहुत आला, लेकिन बरेली के मुहद्दिस का मकाम भी देखिए, आला हजरत क्या फरमाते हैं कि अगर आका न होते तो कुछ न होता, फरमाया ये सबा सनक वो कली चटक, ये जुबां चहक लबे जो झलक, ये महक झलक ये चमक धमक, सब उसी के दम की बहार है, ये सवासनक ये कली चटक, ये जुबां चहक लबे जो झलक, ये महक झलक ये चमक धमक, सब उसी के दम की बहार है, ये समन ये सोसन या समन, ये बनफ्श सुंबुल नस्तरन, कुल सर्वे लाला भरा चमन, वही एक जलवा हजार है, वो न था तो बाग में कुछ न था, वो न हो तो बाग हो सब फना, बादब झुका लो सरे विला के मैं नाम लू गुल बाग का, गुल तर मोहम्मद मुस्तफा चमन उनका पाक दार है, चमन उनका पाक दे यार। इताअत करने वालों के अंदाज निराले, हर एक इताअत कर रहे, और इल्म की कसरत। कल मुलाकात हुई, मैं हैरान हो गया, जियोलॉजिस्ट बैठे हैं, साइकोलॉजिस्ट बैठे हैं, मुख्तलिफ फनून के माहिरीन बैठे हैं, यकीनन आज की इस नशिस्त में भी बड़े बड़े डिफरेंट साइंसेस। अल-कौसर का एक माना इमाम राज़ी रहमतुल्लाह ने बयान फरमाया वो इल्म की कसरत, यानी है मेरे हबीब आपका उम्मती कभी एहसास कमतरी का शिकार ना हो, कभी ये ना सोचे कि मैं कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ, यहाँ डिफरेंट साइंसेस पढ़ाई जाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकत दीन इस्लाम के अहकाम सिखाने के लिए आए हैं, आका को अल्लाह ने फकत हलाल और हराम का इल्म दिया है, फकत इस्लाम का इल्म दिया है, लेकिन दुनियावी एतबार से कहीं मैं महरूम ना रह जाऊँ। फरमाया नहीं, इन्ना आतैना कल कौसर ऐ अल खैर कुल्लहू, महबूब हमने आपको अल कौसर अता फरमाया, यानी हर खैर का कुल अता फरमाया, आपका उम्मती कभी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार नहीं होगा, कभी एहसास कमतरी का शिकार
गिरफ्तार नहीं होगा, कभी अपने आप को महरूम नहीं पाएगा, कभी ये नहीं सोचेगा कि इन उलूम का इल्म मेरे आका को अता नहीं फरमाया। कहा नहीं है मेरे हबीब, अगर आपका कोई उम्मती इल्म अफआलुल आज़ा को स्टडी करना चाहता है, अगर आपका कोई उम्मती फिजियोलॉजी स्टडी करना चाहता है, हुजूर रहनुमाई फरमाएंगे सूरह नहल का मुताला फरमा ले। अगर आपका कोई उम्मती एम्ब्रियोलॉजी स्टडी करना चाहता है, अल्लाह जल्ला वाला की अता करदा वही से, अल्लाह के अता करदा इल्म से वो आपको एम्ब्रियोलॉजी का इल्म भी अता फरमाएंगे। सूरह अलक का मुताला कर ले, सूरह तारिक का मुताला कर ले। फरमाया इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा वरब्बुकल अकरम। आप अगर एम्ब्रियोलॉजी को स्टडी करना चाहते हैं सूरह तारिक का मुताला करें। वस्समाई वत्तारिक वमा अदराका मत्तारिक, अन्नजमु साकिब, कुल नफ्स लम्मा अलैहा हाफिज, फलयंजुर الانسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب। अगर कोई शख्स मजीद आगे बढ़ना चाहता है, मजीद रहनुमाई हासिल करना चाहता है, अगर कोई शख्स आबियात को स्टडी करना चाहता है, हाइड्रोलॉजी को स्टडी करना चाहता है, सूरह रूम का मुताला कर ले, सूरह जुमर का मुताला कर ले, सूरह मुमिनून का मुताला कर ले। फरमाया वल्लजी अनजल मिन السماء ماء بقدر, ये आसमान से बारिश की जितनी बरसात होती है, जितनी लास्ट ईयर हुई थी पूरी दुनिया में बारिश के उतने ही कतरात की बरसात होती है। लोग कहते हैं आका को उम्मती का इलम नहीं, मैं कहता हूं कि आका को बारिश के कतरात का भी इलम है कि आसमान से बारिश किस तादाद में बरसती है, कितने कतरात बरसते हैं। अगर गुज़श्ता साल से ज्यादा एक कतरा भी जमीन पर बरस आए, जमीन में इकोलॉजिकल इम्बैलेंस पैदा हो जाए, वो आका जो बारिश के कतरात को जानते हैं उम्मती के हालात को क्यों नहीं जानते। अगर आप हाइड्रोलॉजी को स्टडी करना चाहते हैं तो हुजूर की बारगाह में हाजिर हो जाए, सूरह अंबिया का मुताला करें। अगर आप जियोलॉजिस्ट है ना, जियोलॉजी को पढ़ना चाहते हैं, अर्जियात को पढ़ना चाहते हैं, सूरह नबा का मुताला कर लें। फरमाया अलम नजअलिल अर्ध मिहादा वल जिबाल औतादा वखलकनाकुम अज़वाजा वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना लैल लिबासा वजअलना नहार मआशा वबनैना फौकाकुम सबन शिदादा वजअलना सिराजा वहाजा वअनज़लना मिनल मुअसिराति माअन सज्जाजा लिनुख्रिज बिही हब्बन वनबाता। लैल और नहार की गर्दिशों की रियलिटी को समझना चाहते हैं, बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हो जाएं। अर्जियात से आगे बढ़ के अगर फल्कियात को स्टडी करना चाहते हैं, एस्ट्रोनॉमी को स्टडी करना चाहते हैं, हुजूर की बारगाह में हाजिर हो जाएं, सूरह अंबिया का मुताला करें। अगर आप मेडिसिन को स्टडी करना चाहते हैं, फिजिशियन बनना चाहते हैं, सूरह नहल का मुताला करें। अगर आप जुआलॉजी को स्टडी करना चाहते हैं, हैवानियात को स्टडी करना चाहते हैं, सूरह नहल का मुताला करें, सूरह उनकबूत का मुताला करें, सूरह नमल का मुताला करें। आगे बढ़ना चाहते हैं, नबातियात को स्टडी करना चाहते हैं, नबातियात में रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं, सूरह रअद का मुताला करें, सूरह यासीन का मुताला करें। अगर आप फिजिक्स के माहिर बनना चाहते हैं, फिजिक्स का मुताला करना चाहते हैं, तो सूरह सबा का मुताला करें। अगर आप मजीद आगे बढ़ना चाहते हैं, नफ्सियात को स्टडी करना चाहते हैं, ह्यूमन साइकोलॉजी को स्टडी करना चाहते हैं, इक्तिसादियात को स्टडी करना चाहते हैं, मुआशियात को स्टडी करना चाहते हैं, अखलाकियात को स्टडी करना चाहते हैं, एक अच्छे लीडर बनना चाहते हैं, एक अच्छे कायद बनना चाहते हैं, एक अच्छे राइटर बनना चाहते हैं, एक अच्छे स्पीकर बनना चाहते हैं, अल्लाह के हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी के हर शोबे में आपकी रहनुमाई करेंगे। माजी के अंबिया को जो उलूम अता फरमाए, आप हुजूर की शख्सियत में उन तमाम उलूम को जमा पाएंगे, हुजूर की जात को उन तमाम उलूम का जामे पाएंगे। क्यों? क्योंकि करनी बदली रसूलों की होती रही, चांद बदली का निकला हमारा नबी, करनी बदली रसूलों की होती रही, चांद बदली का निकला हमारा नबी, बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले, शम वो लेके आया हमारा नबी, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी, पर न डूबे न डूबा। हर एतबार से अल्लाह जल्ला वाला ने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम को कसरत अता फरमाई। इस कसरत का एक माना यह भी है, इमाम राजी रहमहुल्ला इशाद फरमाते हैं कि औलाद की कसरत। अल्लाह जल्ला वाला ने अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औलाद की कसरत अता फरमाई। पूरी दुनिया में चले जाएं, अब जहां जाएं आपको सादात मिलेंगे, हसनी सादात, हुसैनी सादात, और फिर उनका मकाम क्या है उसके लिए तो एक मुस्तकिल नशिस्त चाहिए। नस्बी औलाद और मानवी औलाद, मानवी औलाद भी कैसी कैसी औलाद। याद रखे माजी के अंबिया और रसूल उनकी उम्मतों में कभी ऐसा वक्त नहीं आया था कि जब पूरी दुनिया में सब उनके मानने वाले हों। ये भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुर्रा इम्तियाज है, मेरे आका की खसूसियत है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्पेशलिटी है। आपको पता है जब इमाम महदी आएंगे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल के हवाले से,
कि दमिश्क की बड़ी मस्जिद में, मशरकी मस्जिद में, मशरकी मीनारे पर जिसका रंग सफ़ेद होगा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा। दो फरिश्तों पर हाथ रख के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा फिर आएंगे। और हदीस शरीफ में आता है कि दो चादरें पहनी हुई होंगी, येलो रंग की, पीले रंग की, एक ऊपर और एक नीचे, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाल कुंडल होंगे, खली हेयर होंगे उनके, और मोतियों की तरह चमक रहे होंगे। फजर का वक्त होगा, अजान हो चुकी है, तकबीर हो चुकी है, इमाम मेहदी इमामत के मुसल्ले पे खड़े हैं, नमाज पढ़ाने वाले हैं। सफ में एक खड़ा शख्स अचानक देखेगा, वो कहेगा आ गए आ गए। सब पीछे देखेंगे कौन आ गया, ईसा अलैहि सलाम आ गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ईसा अलैहि सलाम के हवाले से फरमाया, जब ईसा अलैहि सलाम आएंगे तो इमाम मेहदी इमामत के मसले से पीछे हटेंगे, लेकिन ईसा अलैहि सलाम फरमाएंगे नहीं, आज मैं आपकी इक्तिदा में नमाज अदा करूंगा। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, कैफ अंतुम इजा नज़ल इब्नु मरियम फीकुम व इमामुकुम फीकुम। हे मेरी उम्मत, तुम्हारी शान देखने वाली होगी जब बनी इसराइल का नबी मेरी औलाद मेहदी की इक्तिदा में नमाज अदा करेगा। हे मेरी उम्मत, तुम्हारी शान देखने के लायक होगी। हाँ, अबू लहब कह रहा है, अबतर अबतर अलिया, नस्ल कट गई है, मुनकते हो गए हैं, अलहदा हो गए हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखो, आका की औलाद की कसरत देखो। इन्ना आतैना कल कौसर, नमाज होगी, नमाज के फौरन बाद जंग का समय होगा, यहूदी बाहर खड़े हैं, और यहूदियों का लीडर कौन होगा, कायद कौन होगा, दज्जाल होगा। नमाज के बाद हजरत ईसा अलैहि सलाम को दज्जाल देखेगा। हदीस के अल्फाज हैं कि जिस तरह नमक पानी में पिघल जाता है, दज्जाल इस तरह पिघल जाएगा। नस्बी औलाद और मानवी औलाद, मानवी औलाद भी कैसी कैसी औलाद। याद रखे, माजी के अंबिया और रसूल उनकी उम्मतों में कभी ऐसा वक्त नहीं आया था कि जब पूरी दुनिया में सब उनके मानने वाले हों। ये भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुर्रा इम्तियाज है, मेरे आका की खसूसियत है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्पेशलिटी है। आपको पता है, जब इमाम महदी आएंगे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हजरत ईसा अलैहि सलाम के नुज़ूल के हवाले से, कि दमिश्क की बड़ी मस्जिद में, मशरकी मस्जिद में, मशरकी मीनारे पर जिसका रंग सफ़ेद होगा, हजरत ईसा अलैहि सलाम का नुज़ूल होगा। दो फरिश्तों पर हाथ रख के हजरत ईसा अलैहि सलाम एक मरतबा फिर आएंगे। और हदीस शरीफ में आता है कि दो चादरें पहनी हुई होंगी, येलो रंग की, पीले रंग की, एक ऊपर और एक नीचे, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाल कुंडल होंगे, खली हेयर होंगे उनके, और मोतियों की तरह चमक रहे होंगे। फजर का वक्त होगा, अजान हो चुकी है, तकबीर हो चुकी है, इमाम मेहदी इमामत के मुसल्ले पे खड़े हैं, नमाज पढ़ाने वाले हैं। सफ में एक खड़ा शख्स अचानक देखेगा, वो कहेगा आ गए आ गए। सब पीछे देखेंगे कौन आ गया, ईसा अलैहिस्सलाम आ गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से फरमाया, जब ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो इमाम मेहदी इमामत के मसले से पीछे हटेंगे, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे नहीं, आज मैं आपकी इक्तिदा में नमाज अदा करूंगा। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, कैफ अंतुम इजा नज़ल इब्नु मरियम फीकुम व इमामुकुम फीकुम। हे मेरी उम्मत, तुम्हारी शान देखने वाली होगी जब बनी इसराइल का नबी मेरी औलाद मेहदी की इक्तिदा में नमाज अदा करेगा। हे मेरी उम्मत, तुम्हारी शान देखने के लायक होगी। हाँ, अबू लहब कह रहा है, अबतर अबतर अलिया, नस्ल कट गई है, मुनकते हो गए हैं, अलहदा हो गए हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखो, आका की औलाद की कसरत देखो। इन्ना आतैना कल कौसर, नमाज होगी, नमाज के फौरन बाद जंग का समय होगा, यहूदी बाहर खड़े हैं, और यहूदियों का लीडर कौन होगा, कायद कौन होगा, दज्जाल होगा। नमाज के बाद हजरत ईसा अलैहि सलाम को दज्जाल देखेगा। हदीस के अल्फाज हैं कि जिस तरह नमक पानी में पिघल जाता है, दज्जाल इस तरह पिघल जाएगा। और इस हवाले से भी बता दूं, यह भी जहन में ख्याल आ सकता है कि ईसा अलैहि सलाम तो आएंगे ना, लेकिन हम जब हतम नबूवत पर कलाम करते हैं तो हम क्या कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं है। हुजूर ने इरशाद फरमाया, ला नबी या बाद, चूंकि मिलाद की महफिल है तो मिलाद के हवाले से एक नुकता आपकी समातों की नजर करता हूं। ला नबी या बाद, हुजूर ने इरशाद फरमाया मेरे बाद
कोई नबी नहीं है। कहा जाता ईसा अलैहि सलाम तो आएंगे ना, तो ईसा अलैहि सलाम आएंगे, तुम कहते हो ला नबी या बादी, का मतलब ये है कि हुजूर के बाद कोई नबी नहीं है। अब जो खत्म नबूवत का एतिकाद नहीं रखते मिर्ज़ाई ये कहते हैं कि ला नबी या बादी तुम कहते हो, तो बताओ ईसा अलैहि सलाम भी तो आएंगे ना। इसका जवाब क्या है? इसका जवाब यह है कि इसकी तरकीब पर उलमा गौर करें। ला नबी या बादी, ला नफी जिन्स का है, नबीया इसका इसम है, और बादी का मुतअल्लक हम क्या निकालेंगे? अगर कोई कहे साबितुन नाजिलुन, ला नबीया साबितुन बादी, मेरे बाद कोई नबी साबित नहीं है या किसी नबी का नजूल नहीं होगा, नाजिल नहीं होगा, तो वो एतराज करेंगे ना, वो कहेंगे कि ईसा अलैहि सलाम का नजूल तो होगा, तो मुतअल्लक क्या होना चाहिए? जो आज की इस महफिल से मुनासिबत भी रखता है वो ये है ला नबीया मौलूदुन बादी, ला नबीया मौलूदुन बादी, मेरे बाद किसी नबी का मिलाद नहीं होगा, मेरे बाद। इसीलिए हम महाफिल मिलाद का इनेकाद करते हैं, मिलाद की महाफिल का इनेकाद करते रहो, आका की अजमतों के तराने अलापते रहो, महाफिल मिलाद में आया करो, लोगों को बताया करो अब आका का मिलाद हो गया है, ईसा आएंगे, उनका नुजूल होगा, उनका मिलाद नहीं होगा। इसीलिए मैं कहा करता हूँ मिलाद मनाने वाले ही हकीकतन खत्म नबूवत के अकीदे के मुहाफिज है, जो मिलाद का मुनकिर है उसका अकीदा खत्म नबूवत से कोई ताल्लुक ही नहीं है। से महसूस होता है, मालूम होता है कुछ लोग महाफिल मिलाद का इनकार क्यों करते हैं, खत्म नबूवत की कॉन्फ्रेंसेस का इनकार तो करते हैं लेकिन महाफिल मिलाद से दुश्मनी क्यों है? ला नबिया मौलूद उन बादी। आज के बाद कोई कहे कि कादियानी कहते हैं कि ईसा आएंगे, कहो आओ 12 रबीउल अव्वल की महाफिल में आओ, और ये महाफिल तो पूरा साल जारी रहती है, अहले सुन्नत की महाफिल में आओ, हम तुम्हें बताएंगे महफिल मिलाद का इनकार करके हम कहते हैं आखिरी नबी का मिलाद हो गया है, ईसा आएंगे उनका मिलाद नहीं होगा, मिलाद हमारे आका का हुआ है। इसीलिए हम बड़े वसूक और यकीन और एतमाद के साथ महाफिल मिलाद का इनेकाद करते हैं और फिर डंके की चोट पे कहते हैं निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदें रबीउल अव्वल सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे। ईसा अलैहि सलाम आए, अब देखिए उसके बाद क्या होगा, लेकिन मैं सिर्फ ये बताऊं कि फिर वो वक्त आएगा जब इस पूरी दुनिया में कोई एक भी काफिर नहीं होगा, हुजूर के कलमे का कोई एक भी मुनकिर नहीं होगा, सारे मुस्लिम होंगे, सारे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने वाले होंगे। आज पाकिस्तान में मुसलमान भी हैं, गैर मुस्लिम भी हैं, दीगर ममालिक में जाएं, अमेरिका में जाएं, आप ऑस्ट्रेलिया में जाएं, यूरोप में जाएं, हर जगह आपको गैर मुस्लिम मिलेंगे, लेकिन मेरे आका की मानवी औलाद की कसरत देख लें, कैसी औलाद अता फरमाएगा कि पूरी दुनिया में कोई भी मोहम्मद रसूलुल्लाह का मुनकिर नहीं होगा। जब ईसा अलैहि सलाम आएंगे उसके बाद इमाम मेहदी जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हैं, हसनी हुसैनी सैयद हैं, उनकी मौजूदगी में पूरी दुनिया में सब कलिमा पढ़ने वाले होंगे, और यह भी आपको बता दूं कोई बदअकीदा भी नहीं होगा, क्यों? ईसा अलैहि सलाम हर बदअकीदगी को खत्म करेंगे, हर कुफर को खत्म करेंगे, सब कुफर हर किस्म के कुफर को खत्म करने के बाद ईसा अलैहि सलाम एक काम करेंगे। मुस्नद अबू याला की एक रिवायत है, मेरे आका ने इरशाद फरमाया ईसा मदीनतुल मुनव्वरा में आका की बारगाह में हाजिरी का शरफ हासिल करेंगे, आका की बारगाह में हाजिर होंगे और क्या करेंगे, हुजूर के मजार पर हाजिर होंगे, हुजूर के दरबार पर हाजिर होंगे। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, और इस हदीस के सारे रिजाल सही हैं मुस्नद अबी याला की इस रिवायत के, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं मैंने कहा ना दुनिया में कोई काफिर नहीं होगा और दुनिया में कोई बदअकीदा भी नहीं होगा, कोई गुमराह भी नहीं होगा, क्योंकि ईसा अलैहि सलाम हर गुमराही का खात्मा करेंगे, मेरे आका के दरबार पर जाएंगे, आका की बारगाह में दरूद व सलाम के गजरे निछावर करेंगे, आका को पुकारेंगे। एक बात तो ये वाजे हो जाएगी, जो कहता है मदीनतुल मुनव्वरा का सफर करना नाजायज है, ईसा अलैहि सलाम कहेंगे मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं कहता हूँ जायज है, मैं तो जा रहा हूँ, मुझे देखो, और फकत जाएंगे नहीं मेरे आका की बारगाह में जाके मेरे आका इरशाद फरमाते हैं लइन قام على قبري فيقول يا محمد, हुजूर की कब्र पे जाके हुजूर को पुकारेंगे, या रसूल अल्लाह के तराने अलापेंगे, म
मत समझना कि मैं जवाब नहीं दूंगा। जो कहता है हुजूर मरकर मिट्टी में मिल गए हैं, अलियाज़ो बिल्ला, ऐसे गुस्ताख की बात न मानना। देखो सच्चा अकीदा देने के लिए ईसा अलैहि सलाम आएंगे, हक और बातिल के माबेन हद फासिल वज़ा कर देंगे, हद इम्तियाज वाज़े कर देंगे कि अल्लाह का नबी आया है, ईसा अलैहि सलाम आए हैं, हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए हैं। हुजूर ने फरमाया वो या रसूल अल्लाह कहेंगे, हुजूर को पुकारेंगे, लाउजीबन्नहू, और ये मत समझना मैं जवाब नहीं दूंगा, मैं जरूर भी जरूर जवाब दूंगा। गोया के ईसा अलैहि सलाम भी आकर बताएंगे, अरे नादान इंसान तुझे सारे बताते रहे, मुजद्दीदीन बताते रहे, मुज्तहिदीन बताते रहे, फुकहा बताते रहे, उलमा बताते रहे, मुफस्सिरीन बताते रहे, या रसूल अल्लाह की सदा हक पर मबनी है, ये सच्चा नारा है, ये सच्चा तराना है, इसे विरदे जुबान बना लो। अरे तुमने मेहरे अली की नहीं सुनी, तुमने अहमद रजा बरेली की नहीं सुनी, अब तो मान जाओ अल्लाह का नबी ईसा आया है और बता रहा है या रसूल अल्लाह का नारा ऐन दीन इस्लाम के मुताबिक है। जब भी जिंदगी में परेशानी आएगी क्या करेंगे हम? हम ये नहीं देखेंगे लोग क्या कह रहे हैं, मैं बिजनेस नहीं कर सकता, मैं कारोबार नहीं कर सकता, मैं कामयाब स्टूडेंट नहीं बन सकता, मैं स्कॉलर नहीं बन सकता, मेरा कुव्वत हाफिजा इतना मजबूत नहीं है, मेरा फहम इतना नहीं है, समझ इतनी नहीं, नहीं किसी की बात नहीं सुननी। ये नहीं देखना कि मेरे पास क्या नहीं है, ये देखना मेरे पास क्या है, क्या है और उसको इस्तेमाल करने के तरीके सीखने। फिर इसके बाद क्या करना है, अब देखिए अल्लाह जल्ल व आला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब फरमाया और फिर आगे फरमाया फसल्ली लि रब्बिका वनहर। क्या फरमाया? फसल्ली लि रब्बिका वनहर, यानी महबूब ये देखो मैंने तुम्हें अता क्या किया है। अब देखिए हमारे यहाँ किसी का इंतकाल हो जाए हम अफसोस करते हैं, हम कहते हैं बहुत अफसोस हुआ, टू पे कंडोलेंसेस, हम उनके घर में जाते हैं। जब हम कहते हैं तुम फुला नेमत से महरूम हो गए, तुम नाकाम हो गए, हम अफसोस करते हैं। जब महरूमी का जिक्र हो तो उसकी रिक्वायरमेंट क्या होती है? महरूमी के बाद सब्र की तलकीन की जाती है। अल्लाह जल्ल व आला ने इसको मुकम्मल तौर पर ट्रांसफॉर्म कर दिया, मुकम्मल तब्दील कर दिया, महरूमी का जिक्र ही नहीं किया, अपनी अताओं का जिक्र किया। और जब कोई अता का जिक्र करे, जब किसी नेमत का जिक्र हो तो नेमत के बाद क्या होता है? शुक्र होता है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया महबूब अब तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो। शुक्र कैसे अदा करो? फसल्ली लि रब्बिका वनहर, नमाज अदा करो। इस पर फिर मुफस्सिरीन का कलाम है, इस नमाज से मुराद कौन सी नमाज है? ईद की नमाज है, ईद उल अधा की नमाज है, या पांच वक्तों की नमाज है, डेली नमाज है। इसके बाद वनहर कुर्बानी दो। जब इंसान कुर्बानी देता है तो कुर्बानी के गोश्त के साथ क्या करता है? खुद खा लेता है, लोगों में तकसीम करता है। यानी अल्लाह जल्ला वाला इरशाद फरमा रहा है हबीब ये ना देखो लोग क्या कह रहे हैं, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर, तुम बस अल्लाह का शुक्र अदा करो, अपना ताल्लुक अल्लाह से मजबूत रखो। आज के बाद कोई आप पर तनकीद करे, तुम नाकाम हो, तुमने जिंदगी में कुछ हासिल नहीं किया, तो तुम किस बात पर तवज्जो करोगे? अल्लाह ने मुझे क्या दिया है, अल्लाह की अताओं पर तवज्जो करते रहो और फिर क्या करो? अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो। फसल्ली रब्बिका वनहर। जब इंसान कुर्बानी करता है तो क्या करता है? कुर्बानी देने के बाद इंसान लोगों की खिदमत करता है। तुम खिदमत खल्क बजा लाओ, लोगों की खिदमत करते रहो, अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो। लोग एतराज करें तुम लोगों की खिदमत करो, लोग जो कुछ भी कहें तुम परवाह ना करो, हमने काउंटर अटैक नहीं करना। याद रखिए हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा अलमिया ये है, हमारा कोई दुश्मन हो हम पर अटैक करे तो हम कहते हैं अब हम उससे बदला लेंगे, उसके एक्शन के बाद हम फौरी तौर पर रिएक्शन के मूड में आ जाते हैं, हम समझते हैं कि अब मैं उसको मजा चखाऊंगा, अब मैं उसको बताऊंगा कि मैं भी कुछ हूं। याद रखिए जो लोग इंतकाम लेते हैं वो जिंदगी में कभी कामयाब नहीं होते, क्योंकि अगर आप कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, ये दुनिया अपॉर्चुनिटीज की दुनिया है, यहां पर बेशुमार अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर आप एक तंग गली से गुजर रहे हैं, आपके सामने एक बड़ी चट्टान है,
आप तंग गली से गुजर रहे हैं, आपके सामने एक बहुत बड़ी हर्डल है, बहुत बड़ा ऑब्स्टिकल है, बहुत बड़ी चट्टान है, आपने उस गली से गुजरना है। अगर आप चट्टान बनकर उस चट्टान का मुकाबला करेंगे तो क्या होगा? आप जख्मी होंगे, आपके जिस्म से खून निकलेगा। अगर उस चट्टान को तोड़ भी दिया, उसका मुकाबला किया, तुम विक्टोरियस हो गए, तुम्हें विक्ट्री मिल गई, तुम कामयाब हो गए, दुश्मनों का मुकाबला करते रहे, उनसे लड़ते रहे, अगर उस चट्टान को खत्म भी कर दिया, उस चट्टान के बाद एक और चट्टान होगी। कितनी चट्टानों का मुकाबला करोगे, कितने दुश्मनों का मुकाबला करोगे? यहाँ पाकिस्तान से लोग हमें यूके राबता करते हैं, फुलाने जिन भेज दिए, फुलाने तावीजात कर दिए, आप विर्द दें, वजीफा दें, और फिर क्या करते हैं? फिर वो बदला लेते हैं। इन्हीं जाहिल आमलों की बातें सुन सुन के जमीनों जायदादों पर कब्जे होते हैं, तलाक हो जाती है, कत्ल तक हो जाते हैं। मैं कहा करता हूँ भाई, अगर कोई शख्स कुछ कहता है, अगर कोई शख्स तुम्हारा मुखालिफ है, अगर तुम्हारा दुश्मन है, तुम इग्नोर करो, चट्टानों का चट्टान बनकर मुकाबला करोगे, तुम्हारा वक्त जाया होगा, मुकदमात चलेंगे, तुम्हें जेल में जाना पड़ेगा, कितने लोगों से दुश्मनियां करनी पड़ेंगी। बिल्कुल इग्नोर कर दो, चट्टान का मुकाबला चट्टान बनकर करोगे, जख्मी हो जाओगे और फिर वक्त भी जाया होगा। समझदार वो है जो सूफिया की तालीमात पर अमल करते हुए चट्टान का मुकाबला चट्टान बनकर नहीं करता, पानी बन जाता है, पानी बन जाता है, पानी अपना रास्ता खुद बहुत तलाश कर लेता है, कभी दाई तरफ से, कभी बाई तरफ से, पानी किसी से लड़ता नहीं। ये अपॉर्चुनिटीज की दुनिया है, यहाँ पर बेशुमार अपॉर्चुनिटीज हैं। आपकी दुकान के सामने किसी ने कोई और दुकान खोल ली, परवाह ना करें, परेशान ना हूं, कहे मैं इससे मुकाबला नहीं करूंगा। मैं अक्सर कहा करता हूँ, इस दुनिया में हर बंदा प्रो सेल्फ है, कोई एंटी अदर्स नहीं है, हर बंदा प्रो सेल्फ है, हर बंदा अपनी बेहतरी चाहता है, अपना फायदा चाहता है, कोई हकीकत में, रियलिटी में कोई किसी का दुश्मन नहीं होता। जब भी किसी पर गुस्सा आए ना, तो उसे कंपटीशन के खाने में डाल दे, कोई ये कंपटीशन की दुनिया है, वो मुझसे कंपीट कर रहा है, मैं उससे लड़ाई नहीं करूंगा, इंतकाम नहीं लूंगा, बदला नहीं लूंगा। देखो, अगर आप किसी फूल से खुशबू हासिल करना चाहते हैं तो कांटों का सामना तो करना पड़ेगा। खुशबू हासिल करना चाहते हैं, अगर कुछ फायदा हासिल करना चाहते हैं तो कांटों का सामना करना पड़ेगा। कुछ अच्छा, एक तरीका ऐसा है कि कांटू का भी सामना नहीं करना पड़ता। वो क्या है? कांटू से भी बच जाओगे। एक तो ये है ना कि अगर खुशबू हासिल करना चाहते हो तो फिर कांटू का सामना करना पड़ेगा। मैं कहता हूं ये उसके लिए है जो खुशबू हासिल करने वाला है, एक वो है जो खुद फूल बन जाता है, खुशियां बांटता है, खुशियां तकसीम करता है। अगर तुम अपना फायदा हासिल करना चाहते हो, कांटू का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अगर तुम खुद फूल बन जाओ, खुद खुशबू बखेरने वाले बन जाओ, तो वही कांटे जो तकल तुम्हारे रास्ते में रुकावट बनते थे, वही कांटे तुम्हारे मुहाफिज बन जाएंगे, वही तुम्हारी प्रोटेक्शन करेंगे। लोग कहते हैं आज इस उम्मत पर कितना जुल्म हो रहा है, मैं कहता हूँ उस भेड़िए का वाकया आपको याद है ना, वो जो चरवाहा था, तो उस भेड़िए ने चरवाहे को आकर एक पैगाम दिया था। चरवाहे को क्या पैगाम दिया था? कहा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, एक गैब दान आका आए हैं, एक गैब सुनाने वाला नबी आया है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चरवाहे ने कहा तो मैं तो यहाँ बकरियां चरा रहा हूँ, मेरी बकरियों की हिफाजत कौन करेगा? भेड़िए ने कहा तुम वहां जा रहे हो, तुम वहां जाओ, मैं तुम्हारी बकरियों की हिफाजत करूंगा। बताओ भाइयों, कभी भेड़िए भी बकरियों की हिफाजत किया करते हैं, कभी ऐसा होता है? मैं कहता हूँ हाँ होता है। तुम कहते हो यहूद और नसारा दुश्मन हैं, उम्मत को चीर फाड़ रहे हैं, उम्मत को तबाह कर रहे हैं, ये भेड़िए बन गए हैं, हम मुकाबला कैसे करें? मैं कहता हूँ अगर वो भेड़िए बन गए हैं तो इसलिए बने हैं क्योंकि आज हमारी उम्मीदें तीन दुश्मन ताकतों से वाबस्ता हैं। उस चरवाहे से सबक हासिल करो, उसने अपना दिल मदीने वाले से लगा लिया था, उसका रुख किस तरफ था, वो आज़मे सफर था किस जानिब, उसका मुंतहा नजर कौन था, वो किधर देख रहा था, और इस के साथ कि वो गैब दान आका है, मदीने वाले आका गैब जानते हैं, क्योंकि भेड़िए ने यही बताया था कि गैब की खबरें देने वाला आया है। मैं कहता हूं तुम इन दुश्मनों से डरते हो, इनसे डरने की जरूरत नहीं, तुमने अपनी उम्मीदें इस्लाम दुश्मन ताकतों से वाबस्ता कर रखी हैं। आओ आज भी तज़किया कल्ब के मराहिल तय करके आका की बारगाह से लो लगा लो, तुम देखो सूरह गुंबदे खजरा आका की बारगाह में हाजिरी का शर्फ हासिल करो। हर हर साथ यही तखय्युल रहे, यही तसव्वुर रहे, आका देख रहे हैं, मदीने वाले आका देख रहे हैं, आका से लो लगा लो, खुदा की कसम यही भेड़िए उम्मत के रखवाले बन जाएंगे, यही उम्मत के रखवाले बन जाएंगे। हम आका की बारगाह में आका से ताल्लुक वाबस्ता तो करें, हम क्यों एहसास कमतरी का शिकार हैं? तो मैं क्या कह रहा था, फिर उसी तरफ आता हूँ, क्योंकि उन्होंने कहा था इश्क की बातें भी करनी, हालांकि एक साइकोलॉजी का एक सब्जेक्ट है, नफ्सियात का है, लेकिन आपकी
तबीयतों की ज़ियाफ़त के लिए कुछ, और जो भाई ये खड़े हैं आप बैठ जाएं, बैठ के अगर आप सुनेंगे तो मैं भी चंद जो बातें हैं बहुत अहम चंद आखिरी इल्मी निकात आपके गोश गुजार करूंगा। बैठ के सुने, तसल्ली से सुने, दर्दमंदों से न पूछो कि किधर बैठ गए, दर्दमंदों से न पूछो कि किधर बैठ गए, उनकी मजलिस में गनीमत है जिधर बैठ गए। दर्दमंदों से न पूछो कि किधर बैठ गए, उनकी मजलिस में गनीमत है जिधर बैठ गए। है गरज दीद से या काम तकल्लुफ से नहीं, खा इधर बैठ गए, खा उधर बैठ गए, खा इधर बैठ गए। और उनकी मजलिस किसी को जीते जी उठने नहीं देती, आका की मजलिस, उनकी मजलिस किसी को जीते जी उठने नहीं देती। वो है जिंदा जनाजा जो तेरी मजलिस से उठेगा। बैठ के सुने, तसल्ली से सुने, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तालीम से क्या सबक मिला। पहला सबक ये है कि हमने अताओं को देखना है और फिर अल्लाह का शुक्र अदा करना है। शुक्र अदा करते रहें, अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते रहें, सेव ह्यूमैनिटी, मखलूक की खिदमत करें, आपके सारे दुश्मन आपके दोस्त बन जाएंगे। लेकिन अगर आप रिएक्शन में आ गए, देखिए हर एक्शन का रिएक्शन होता है, ये इंतकाम की आग इंतकाम से बुझती नहीं। अगर आप इंतकाम लेंगे तो उस आग को मजीद भड़काएंगे। अगर आपने किसी से दुश्मनी की, किसी ने आप पर हमला किया, आपने उस पर फिर हमला किया, तो फिर क्या होगा, वो आग मजीद भड़केगी और फिर रिएक्शन पर बात खत्म नहीं होगी। फिर आपने रिएक्ट किया, फिर वो रिएक्ट करेगा और फिर उसका नतीजा क्या निकलेगा, चेन रिएक्शन, चेन रिएक्शन। आप रिएक्ट कर रहे हैं, वो रिएक्ट करेगा, लेकिन मसला रिएक्शन से पैदा होता है, एक्शन से पैदा नहीं होता। कोई आपका कारोबार रोकना चाहे, उसने एक्ट किया, आप रिएक्ट ना करें, आप बिल्कुल इग्नोर कर दें, वो बात वहीं खत्म हो जाए। हमारे सूफिया फरमाते हैं चेन रिएक्शन कभी ना क्रिएट होने दें। हाँ ये भी बता दूं, ये अपने हवाले से है, आका की जात के हवाले से नहीं है। वो हल्का है यारा तो बरेशम की तरह नरम, रज्म हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। आका की जात के बारे में नहीं, आका की नामूस के हवाले से। कुछ लोग कहते हैं हमारे आका सबको माफ कर देते थे, तो हम भी आका के दुश्मनों को माफ कर देंगे। मैंने कहा आका सबको माफ करते थे, इससे सुन्नत क्या है कि आप भी अपने दुश्मनों को माफ करें। हमारे यहाँ मसला उल्ट है, कहा जाता है आका हर दुश्मन को माफ करते थे, तो हमें भी आका के हर गुस्ताख को माफ करना चाहिए। अलियाज बिल्ला, अकल के अंधो, अकल के नाखून लो, आका की सुन्नत से ये सबक हासिल करो। कोई तुम्हारा दुश्मन है तो उसे मुआफ कर दो, कोई तुमसे दुश्मनी करे उसे मुआफ कर दो। आका का दुश्मन है तो हम बदला लेंगे। हमारा मसला क्या है, हमारा इश्यू क्या है, कोई आका से दुश्मनी करता है तो हमें सुन्नत याद आ जाती है, कोई हमारा हमसे दुश्मनी करता है तो हम बदला ले लेते हैं। आका का दुश्मन है तो सुन्नत ये है, फिर आका के सहाबा की तालीमात पर अमल करो। और आका के सहाबा क्या करते थे, वो यूं नहीं कहते थे अरे वो भी हमारी तरह हैं, वो भी इंसान हैं, वो भी अच्छे लोग हैं, वो भी कुरान पढ़ते हैं, बड़े नाजुक तबीयत वाले हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, अच्छी अच्छी बातें करते हैं। माना कि वो नाजुक हैं, नाजू से पले हैं, हम क्यों ना जलाएं उनको, हम भी तो जले हैं, हम भी तो जले। हाँ वो बुग़्ज़ की आग से जल रहे हैं, हम इश्क की आग में जल रहे हैं। उनकी जलन उन्हें मुबारक, हमें हमारी जलन मुबारक। उनकी जलन उन्हें जहन्नुम का ईंधन बनाएगी और हमारी जलन क्या है, हम आका के साथ जन्नत में जाएंगे क्योंकि हम रसूलुल्लाह के जन्नत रसूलुल्लाह। तो ये याद रखना, ये जो मैं कह रहा हूं, माफ करना है अपने दुश्मनों को, माफ करना है। कोई हमसे दुश्मनी करे परवाह नहीं, उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं करनी। आगे बढ़ते हैं, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर। आज के बाद कोई मुकाबला करे, कोई तकलीफ आए, कोई परेशानी आए, अल्लाह की अदाओं पर तवज्जो करो। अल्लाह ने मुझे दिया क्या है, मैं क्यों परेशान हूं, मैं क्यों परेशानी कराना रो रहा हूं, मैं क्यों कह रहा हूं ये नहीं, इसकी तरफ तवज्जो नहीं देनी। ये देखना है अल्लाह ने दिया क्या है और फिर फौरी तौर पर अल्लाह का शुक्र बजा लाते हुए ये देखे मेरा अल्लाह से ताल्लुक क्या है। क्या मैं नमाज अदा करता हूँ, क्या मैं इबादत करता हूँ, क्या मैं कुरान पढ़ता हूँ। देखिए इन्ना अतीना कल कौसर, ये एक सूरत हम इसकी एक तिलावत कर रहे हैं, फकत इस एक सूरत की तिलावत कर रहे हैं और हमारे दिल किस तरह खुल रहे हैं। हम तो ये समझते हैं ना कि कुरान के जरिए हमें फकत कोई विर्द मिल जाए, वजीफा मिल जाए या सिर्फ अहकाम है। कुरान में इरशाद फरमाता है इस कुरान में तुम्हारा जिक्र है,
इस कुरान में तुम्हारा ये सब तुम्हारा ही जिक्र है, ये हिदायत की किताब है, सारी ह्यूमन साइकोलॉजी आपको कुरान में मिलेगी, जिंदगी गुजारने के सलीके आपको कुरान में मिलेंगे। ये मौइजा है। वाज किसको कहते हैं? वाज कहते हैं उस बात को जो दिल में उतर जाए। तुम परेशान हो, कुरान की तिलावत करो, कुरान तुम्हारे दिल में उतर जाएगा, तुम्हें कुरान से जवाब मिलेगा। जिंदगी के बेहतरीन फैसले करने का तरीका तुम्हें कुरान से मिलेगा। तो हमने क्या करना है, जब भी तकलीफ आए तकलीफ पर तवज्जो नहीं करनी, हमने क्या करना है, नेमतों को देखना है, अल्लाह ने मुझे दिया क्या है, और फिर शुक्र बजा लाते हुए इबादत करनी है, कुरान पढ़ना है, और कुरान के बाद फिर हमने क्या करना है, हमने मखलूक खुदा की खिदमत करनी है, अल्लाह की राह में कुर्बानियां देनी है, अल्लाह की मखलूक की खिदमत करनी है। और फिर क्या फरमाया, फिर फरमाया इन शानियक हुवल अबतर, इन शानियक हुवल अबतर। पहला मैसेज क्या था, तकलीफ आए नेमतों पर तवज्जो करो, और फिर फसल ले ली रब्बी का वनहर, कुर्बानी दो, इबादत करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। कैसे कैसे शुक्र अदा करना है, मखलूक खुदा की खिदमत करते रहो, दुश्मन खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे। अब क्या है, लोग कहेंगे ठीक है अब इस पेसिमिज्म को मैं ऑप्टिमिज्म में तब्दील करूंगा, अब इस मनफी सोच को मैं मुस्बत बनाने की कोशिश करूंगा, मैं पॉजिटिविटी क्रिएट करूंगा। जब पॉजिटिविटी क्रिएट हो जाएगी, नेमतों को देखूंगा, अल्लाह की अताओं को देखूंगा, और फिर मखलूक खुदा की खिदमत करूंगा। लेकिन देखो दुश्मनों की आवाजें तो फिर भी आती रहेंगी ना, वो फिर भी कहते रहेंगे फलां का बेटा निकम्मा है, वो तो फेलियर है, वो तो कुछ कर भी नहीं सकता, वो कभी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता, लोग तो फिर भी बातें करते रहेंगे। अल्लाह इरशाद फरमाता है तुम ये दो काम कर लो, फिर आगे देखो होता क्या है। इन्ना शानियका हुवल अबतर, महबूब अबू लहब कहता है मोहम्मद अबतर हैं, अबू लहब के बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं, महबूब तुम ये दो काम कर लो, अल कौसर अदा किया है, तुम शुक्र अदा करो, तुम कुर्बानी दो, तुम नमाजें अदा करो। उम्मत के लिए भी यही पैगाम है, और अगर तुम पर कोई अंगुश्ते तनकीद उठाए, तुम पर कोई जुबान तानदराज करते हुए कहे तुम निकम्मे हो, नाकाम हो, उनकी परवाह न करो, तुम अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो, अपना ताल्लुक अल्लाह से उस्तवार रखो, फिर देखो क्या होता है। फरमाया इन्ना शानियका हुवल अबतर, वो जो तुम्हारा दुश्मन तुम्हें अबतर कह रहा है उसकी परवाह करने की जरूरत ही नहीं, उसे इग्नोर करो, उससे मैं रब खुद डील कर लूंगा। लीव हिम टू अल्लाह, लीव योर एनिमीज टू अल्लाह, इग्नोर देम। ये जो पॉजिटिव सोच है आपकी जिंदगी में पॉजिटिविटी पैदा करती है, ये तो साइंसदान भी इसको तस्लीम करते हैं, साइंटिस्ट इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि जब इंसान सोचता है, जब भी हम सोचते हैं तो हमारे दिमाग से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंपल्सिस रिलीज होती है, जब ये रिलीज होती है इनको ब्रेन वेव्स या थॉट वेव्स कहा जाता है, तो ये अपने माहौल में ऐसी पॉजिटिव वेव्स को तलाश करती है, और इनकी एक यूनिक फ्रीक्वेंसी होती है। और ये मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कायल नहीं हूं, अगर कोई ये समझे कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन, क्योंकि वो उसके चंद, मैं उसको थियरी ऑफ अट्रैक्शन कहता हूं कि किसी एतबार से वो काम करती है, लेकिन वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो गैर मुस्लिम जिसको बयान करते हैं कि आप जो सोचेंगे जो समझेंगे वैसा ही हो जाएगा। वल असर इन्नल इंसाना, इस सूरह की तफसीर में मेरा डिटेल में लेक्चर है कि हम इल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात के तहत हम कहते हैं ईमान अल्लाह पर भी, और एतिकाद जाज़िम खुद एतमादी यकीन वसूक भी हो, और फिर वसूक के साथ साथ आप अमल भी कर रहे हो। ये अपनी सिमिलर किस्म की फ्रीक्वेंसी को, सिमिलर किस्म की वेव्स को तलाश करती है, वाइब्रेशन मैच ये तलाश करती है, और फिर जैसा आप सोचते हैं, अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं तो आपकी जिंदगी में पॉजिटिविटी आती है। देखिए आप कभी घर में बैठे हो, आप किसी के बारे में सोच रहे हो, अचानक उसका फोन आ जाता है, ऐसा होता है आप फोन, अरे मैं तो तुम्हारे बारे में सोच रहा था, बड़ी लंबी जिंदगी है तुम्हारी, ये क्या है। ये वही अट्रैक्शन है, वो जो आपकी ब्रेन से जो वेव्स निकलती है, अगर पॉजिटिव वेव्स निकले तो वो पॉजिटिव तलाश करती है। जो आपके बारे में, आप किसी के बारे में सोच रहे हैं वो भी आपके बारे में सोचेगा। ये डिपेंड करता है कि आपके दिमाग की कुव्वत कितनी है। ये एक तहते शऊर की एक कुव्वत होती है इंसान के जहन में, एक पोशीदा ताकत है जो अट्रैक्ट करती है। आप जैसा सोचेंगे आपकी जिंदगी वैसी होती चली जाएगी। अगर आप पॉजिटिविटी के साथ सोचेंगे, मुस्बत सोच रखेंगे, तो आपकी जिंदगी मुस्बत होती चली जाएगी। अगर आप सोचेंगे आज पुलिस वाला आएगा, आज मुझे गिरफ्तार करेगा, आज मुझ पर फुला मुकदमा है, आज बिल आएगा, मैं बिल कैसे पे करूंगा, आज मुझ पर फुला हमला करेगा, आज मुझे फुला एक्सपोज करेगा, जब आप नेगेटिव सोचते रहेंगे तो आपकी जिंदगी नेगेटिव होती चली जाएगी। लेकिन जब आप पॉजिटिव सोचेंगे तो आप देखेंगे आपकी जिंदगी में पॉजिटिविटी पैदा होती चली जाएगी। लेकिन पॉजिटिव सोचने के लिए जरूरत इस अमर की है कि आप उदास लोगों से दूर रहें।
किन लोगों से दूर रहें? तू तो कुछ कर ही नहीं सकता भाई, ये काम हो ही नहीं सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है। जो बार बार अब जब भी मैं कहा करता हूँ, लोग यहाँ पर कराची में भी मैंने देखा है, लाहौर में भी देखा है, लोगों ने मालिश के लिए लोग रखे होते हैं जो उनको मसाज करते हैं, उनको पैसा देते हैं। मैं कहता हूँ भाई कुछ अपने ब्रेन मसाज के लिए भी बंदे रख लिया करो। अगर तुमने, तुम्हें अल्लाह ने इतना पैसा दिया है, इतनी दौलत दी है कि तुम मसाज के लिए, क्योंकि बॉडी मसाज इतना जरूरी नहीं है जितना ब्रेन मसाज जरूरी है। एक बंदे को पैसे दो, उसे रख लो, वो सिर्फ यही तुम्हें हर रोज कहते रहे, यू कैन डू इट, यू कैन डू इट, यू कैन डू इट, कर सकते हो तुम, कर सकते हो तुम, कर सकते हो। इससे तुम्हारी जिंदगी में पॉजिटिविटी पैदा। वो एक ग्रुप था ना, उन्हें एक इलाके से निकलना था, एक गांव से, और एक बहुत बड़ी आगे दीवार थी, उन्हें उस दीवार को क्रॉस करना था। पूरे शहर को अपनी जिंदगी बचाने के लिए उस दीवार को क्रॉस करना था। उस दीवार के बाद पीछे शहर था, उस शहर में जाना था। अब अपनी जिंदगी बचाने के लिए वो सब कोशिश कर रहे हैं, सब ट्राई कर रहे हैं, 10 लोगों का इंतखाब करते हैं, कहते तुम जाओ इस दीवार को क्रॉस करो और ऊपर से रस्सी फेंको, तुम रस्सी फेंकोगे हमें उठाओगे और हमें दीवार की दूसरी जानब तुम पहुंचा दोगे। वो 10 लोग दीवार को क्रॉस कर रहे हैं, सारे पीछे से कह रहे हैं ये नामुमकिन है, दीवार बहुत बुलंद है, इट्स इम्पॉसिबल, हाउ विल यू क्रॉस दिस वॉल, हाउ विल यू क्लाइम दिस वॉल, इट्स इम्पॉसिबल। हर बंदा यही कह रहा है, वो सब सुन रहे हैं। उन 10 में से 9 बंदे जमीन पर गिर जाते हैं, नाकाम हो जाते हैं। एक क्रॉस करता है, दीवार के ऊपर जाता है, ऊपर से रस्सी फेंकता है, उन सब की जिंदगी बचा लेता है। जब वो दीवार को क्रॉस करके अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं, शहर में जाते हैं, सब उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, यार ये सारे निकम्मे, ये सब नाकाम हो गए, तुम कामयाब हो गए, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। वो उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, वो कोई जवाब ही नहीं दे रहा, वो इस तरह कह रहा है। वो बहरा था, बहरा था, ही वाज डेफ। क्या सुना तुमने, मैं क्या अर्ज कर रहा हूँ, उसे आवाज ही नहीं आई जो कह रहा था तुम नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। इस आवाज से वो बहरा हो गया। इन्ना शानिया का हुवल अबतर, अबू लहब कह रहा है हुजूर अबतर हो गए, तुम्हारे दुश्मन कह रहे हैं तुम कामयाब नहीं हो सकते, तुम नाकाम। ये सारी आवाजें आती रहेंगी, इन आवाजों को इग्नोर करो, पॉजिटिव लोगों के साथ जिंदगी गुजारो, बहरे हो जाओ, डेफ हो जाओ, तुम कामयाब हो जाओ, कामयाब हो जाओ। अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो और दुश्मनों से मुकाबला न करो, इग्नोर करो और फिर देखो और अल्लाह पर छोड़ दो। अल्लाह इरशाद फरमाता है मैं खुद उनसे डील कर लूंगा। शर्त यह है कि तुम्हारा ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो, अल्लाह की बारगाह से तुम्हारा ताल्लुक रहे। और फिर अब इन मौजूदात पर डिटेल में डिस्कस करना, इन गुत्थियों को सुलझाने के लिए बहुत वक्त दरकार है। बस बात को खत्म करता हूँ इस पैगाम पर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की इन तालीमात से हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में जो हमें सबक मिलता है, क्योंकि मौजूद तो ये था कि हाउ टू बिकम अ सक्सेसफुल बिजनेसमैन फ्रॉम द टीचिंग्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस हवाले से हमारा एक मुकम्मल बरनामिज है जो उलमा के लिए भी है, स्कॉलर्स के लिए भी है, और एकेडमिक्स दुनियावी एजुकेशन हासिल करने के लिए भी, हासिल करने वालों के लिए भी है। मेरा यही पैगाम है कि हमारे स्कॉलर्स भी इस फील्ड में आए, हमारे उलमा भी इस फील्ड में। हजरत सुफयान सौरी रजी अल्लाह तआला अन्हु ताबई है, वो फरमाते हैं ये जो सोच हमारे पाई जाती है ना कि हम तारिक दुनिया हैं, हम दुनिया को छोड़ने वाले हैं, हमारा मैं कहता हूँ भाई तकरीर के पैसे लेने वाला खुद को फिर कैसे कहता है मैं तारिक दुनिया हूँ? अगर पैसे फिक्स करता है या खिदमतें लेता है फिर सब बस नजरानों पर ही सारी बिजनेस कर रहे हैं, नाथान मिलियनेयर हो चुके हैं। भाई हम अपना वक्त देते हैं, हम नाजायज नहीं कहते। मैं कहता हूँ इस हवाले से तुम कहते हो लोग दुनियादार कहेंगे, लेकिन एक आलिम को किस तरह तहकीर की निगाह से देखा जाता है, तजलील की जाती है। लोग कहते हैं ये मौलवी सारे हैं ही ऐसे, ये पैसों के पीछे, माल के पीछे। मैं फिर कहता हूँ हम इसकी हुरमत के कायल नहीं है अगर कोई खुशी से दे, लेकिन अगर हम ये कहें कि कोई खुशी से भी देगा हम नहीं लेंगे, हम दीन का सौदा नहीं करेंगे, दीन को नहीं बेचेंगे, अल्लाह का पैगाम फकत अल्लाह की रजा की खातिर, अल्लाह के हबीब की रजा की खातिर, दीन का पैगाम फकत, और फिर देखो अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कैसे रास्ते हमवार करता है। अगर एक आलिम दीन खुद बिजनेसमैन हो, वो जहां जाएगा फिर हक की बात कहेगा, फिर वो हक कहेगा, क्योंकि उसे किसी की परवाह नहीं है। भाई इमाम आजम अबू हनीफा से बड़ा बिजनेसमैन कौन था? सुफयान सौरी फरमाते हैं पहले दौर में, पहले जमानों में लोग माल को नापसंद करते थे, दौलत को नापसंद करते थे। फरमाया अब ये कौन है? ताबी है। सुफयान सौरी कौन है? ताबी। ये फरमाते हैं पहले लोग पैसे को नापसंद करते थे, लेकिन कि अब ये माल मोमिन की ढाल है। फरमाया अगर ये माल आज हमारे पास न होता, दिरहम और दिनार हमारे पास न होते, तो ये वक्त के बादशाह हमें रुमाल की तरह इस्तेमाल करते। सुफयान सौरी फरमाते हैं
कि जिसके पास दिरहम और दीनार है उन्हें जमा न करे, तजारत में लगाकर उन्हें बढ़ाए, उन्हें बढ़ाता चला जाए। कहा इसलिए कि अगर इंसान मोहताज हो गया तो अगर उसके पास दीन है तो सबसे पहले वो अपना दीन ही बेचेगा। अगर इंसान मोहताज हो गया और है दीनदार, दीन उसके पास है, तो सबसे पहले अपने दीन का सौदा करेगा। इसीलिए तो लोग आज हम पर तनकीद करते हैं, आज इसीलिए उलमा पर तनकीद की जाती है कि वो हक नहीं कहते। हक इसलिए नहीं, इकबाल ने भी यही कहा है। इकबाल ने कहा सबसे बड़ी हर्डल, सबसे बड़ी ऑब्स्टिकल, सबसे बड़ी रुकावट ये है कि जब इंसान दीन का काम दौलत के लिए करे, पैसे के लिए करे, तो वो कभी हक बात बयान नहीं कर सकता, वो कभी हक नहीं कहेगा। अगर हक कहना चाहते हो तो आओ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तालीम पर अमल करो। ये बहाने ना बनाओ, लोग कहेंगे मौलवी दुनियादार हो गए, मौलवियों को लोग वैसे भी दुनियादार कहते हैं, आज लोग मौलवियों को वैसे भी दुनियादार कहते हैं। आओ अपने स्टूडेंट्स को, अपने दरसे निजामी के स्टूडेंट्स को, अपने मुआशरे में अपने बच्चों को बिजनेसमैन बनने का तरीका सिखाओ। आप देखते हैं कि आज बहुत आसान हो गया है, कोई मुश्किल नहीं है। हर बंदा, कोई जरूरी नहीं है कि बहुत बड़ा बिजनेस शुरू करें, छोटा सा बिजनेस आप शुरू करें। और फिर देखें अब्दुल रहमान बिन औफ, हुजूर के सहाबी हैं, हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु, आप जानते हैं जब उनका इंतकाल हुआ तो उनके पास कितनी दौलत थी? 3 अरब और 10 करोड़ दीनार थे उनके पास, 3 अरब 10 करोड़ दीनार। अभी रिसेंटली मैंने इसको कैलकुलेट किया है, $527 बिलियन। हुजूर के दौर में $527 बिलियन के मालिक थे, 10,000 बकरियां थी उनके पास, 1,000 घोड़े थे और जायदाद जमीनें। कौन अब्दुल रहमान बिन औफ कौन है? अशरा मुबशरा में से है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दे दी दुनिया में ही, उनसे बड़ा दीनदार कौन होगा? इज अ बिलियनेयर, $527 बिलियन के मालिक है जब दुनिया से गए हैं। क्या वो दीनदार नहीं थे? लेकिन उन्होंने हमें कारोबार करने का तरीका सिखाया है। और याद रखो, आज अगर हम दीन का काम करना चाहते हैं और चाहते हैं कि दुनिया हमारी बात सुने, अगर यहूद का मुकाबला करना चाहते हैं, ज़ायनिस्ट मूवमेंट्स का मुकाबला करना चाहते हैं, सहयोनियत का मुकाबला करना चाहते हैं, तो हमें अपने हर फर्द को बिजनेसमैन बनाना है। और फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की वो तालीम याद कर लें कि मुसलमानों, अगर तुमने तजारत को छोड़ दिया तो तुम्हारे मर्द काफिरों के मर्दों की गुलामी करेंगे और तुम्हारी औरतें काफिरों की औरतों की गुलामी करेंगे। तो आइए इससे हम सबक हासिल करें। और आज की इस महफिल में इस तरह हमारी एक तरतीब है, हम एक विर्द आखिर में देते हैं, एक वजीफा देते हैं, एक आखिरत के हवाले से वजीफा, एक दुनिया के हवाले से वजीफा। सुभान अल्लाह, अच्छा अभी टाइम है माशाल्लाह। तो मैं इस वजीफे से फिर आखिर में एक दो बातें फिर करूंगा। हजरत मारूफ करखी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मंसूब है ये विर्द कि जो बंदा हर रोज ये विर्द 10 मरतबा पढ़ ले उसको आखिरत में अब्दालों के साथ उठाया जाएगा। मुख्तलिफ रिवायात हैं, एक रिवायत 3 मरतबा की है, एक रिवायत 10 मरतबा की है। और हमारे स्पिरिचुअल मास्टर्स मशाइख चिश्त फरमाते हैं कि ये पढ़ेगा वही जिसके नसीब में होगा, यानी उसे याद रहेगा। ऐसे ऐसे लोग भी हैं जो वादा करते हैं, कहते हैं ये विर्द मैं भूलूंगा नहीं। एक भाई ने कहा मैंने अलार्म लगाया है ताकि मैं इसको याद करूं, लेकिन किसी वजह से मैं भूल जाता हूं, मैं याद नहीं करता। ये हमारे लिए टेस्टर भी है, हमारे ईमान के लिए टेस्टर है, क्या ये हमें विर्द याद रहेगा या नहीं। 3 ही जुमले हैं, जो बंदा ये 3 जुमले हर रोज पढ़ लेता है, मारूफ करखी फरमाते हैं उसका नाम अब्दालों में शुमार होगा। अब्दाल कौन है? मेरे डिटेल लेक्चर्स हैं यूट्यूब पर, एयरवाई क्यूटीवी पर भी लेक्चर्स डिलीवर कर चुका हूँ। नजीब, नकीब, कुतुब, अब्दाल, औताद, ये इनके मकामात के बहुत बड़ा मर्तबा है, बहुत बड़ा मकाम है स्पिरिचुअलिटी में। और अगर आप हर रोज ये विर्द 10 मरतबा पढ़ लें आपका नाम अब्दालों में शामिल होगा। वो क्या विर्द है? अल्लाहुम्मा असलह उम्मत मुहम्मद, अल्लाहुम्मा असलह उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم فرج عن أمة محمد. ये 3 जुमले हैं। اللهم اصلح أمة محمد, اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم فرج
عن امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ تین جملے آپ ہر روز 10 مرتبہ پڑھ لیں. دمارو فکر خیر رحمہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ آپ کا شمار ابدالوں میں ہوگا, یہ مقام آپ کو ملے گا, یہ آخرت کا وظیفہ, دنیا کا وظیفہ. صحابی حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا میں بہت غریب ہوں, کوئی ورد دے دیجئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت آسان وظیفہ دیا, فرمایا جب بھی گھر میں داخل ہوں گھر والوں کو سلام کہو اور ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لو. کتنا سمپل وظیفہ ہے, گھر والوں کو سلام کہو, کہو السلام علیکم و رحمۃ اللہ, اسپریڈ دا میسج آف پیس, کنوے دا میسج آف پیس ٹو یور فیملی ممبرز. Because a lot of people, the good outside, they give salams to everyone. But when it comes to their family members, they have a problem. گھر میں سلام نہیں دیتے. تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا جب بھی گھر میں داخل ہو گھر والوں کو سلام کہو اور پھر ایک مرتبہ قل ھو اللہ احد سورہ اخلاص پڑھ لو. اور اگر گھر میں کوئی نہ ہو تو پھر کیا کرو, آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کے گجرے نچھاور کرو, کہو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھو. ملا علی قاری رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو حضور نے ارشاد فرمایا نا کہ درود شریف پڑھو, یہ کیوں؟ مومنین کے گھروں میں آقا کی روح موجود ہوتی ہے, تو آقا کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھو. اس صحابی سے پوچھا گیا اس وظیفے سے کیا فائدہ ہوا, کہا فائدہ یہ ہوا میں نے تو امیر ہونا ہی تھا, اس وظیفے کی برکت سے میرے پڑوسی بھی امیر ہو گئے ہیں, وہ بھی دولت مند ہو گئے ہیں. تو ایک تو آخرت کی دولت, ایک دنیا کی دولت. اللہ جل وعلا ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.